दिस वॉज द नीड ऑफ द टाइम. हमें चाहिए था कि हम लोग कुछ करें. जो एक ग्रुप डिस्कशन की तरह हमारा आज का ये इवेंट है, जिसमें आई होप कि हम लोगों को हमारे आंसर्स मिलेंगे, जो कन्फ्यूजन है वो सॉर्ट आउट होंगी. तो आई विल एक्चुअली पास ऑन द माइक. मैं चाहूंगा एक बार हम लोग सब एक दूसरे को अपने आप को इंट्रोड्यूस कर लें. बट उससे पहले आई वॉन्ट टू थैंक मुदित. मुदित जी हमारे आज प्लीज मुदित जी आए हमारे साथ, जो आज हमारे लंच के लिए करेंगे. एंड उनके साथ है मिस्टर वरुण भाई. सब ताली हम भी बुलाते हैं, कोई बात नहीं. आज हम दूसरी तरफ बैठे हैं ना. एंड इसके साथ आए ना थैंक जेडब्ल्यू मैरियट. जेडब्ल्यू मैरियट है एक्चुअली एक्सटेंडेड अ ग्रेट सपोर्ट टू अस. दे हैव सपोर्टेड फुली. एंड इसके बाद लेट अस स्टार्ट यू नो इंट्रोड्यूसिंग आवर सेल्फ एक बार. सो वी स्टार्ट विद मनीष जी. Hi guys, this is Munish Cannon-Abel. Yeah. Hi, this is Shaman here. I'm from Cannon-Abel representing them. Hi, this is Upinder from Cannon-Abel. Mandi Desai, Soundtree. This is Vikram from Strabble Productions. Hi, this is Varun and I'm here from Simplifizers. Hi, this is Ramesh Sharma, Gandharv Events. Hi everyone, it's Lalit Chaudhary from Vistar Solutions. Yes. Hi, myself Bharat Dhiman, JBS Events. Hi, I'm Dhaman from Sound Experts. Hi, this is Tony Singh from Chandni Tent House and Experts Management Company. Good evening friends, this is Mohit from Cloud9 Events. Hi, this is Sachin from Acumen Business Solutions. Hi, Shushil Thakur from Nuts Events. Hi, this is Ravi Thakur from Nuts Events. Hi, this is Tarun Nagpal from Acumen Business Solutions. Hi, my name is Saurabh. I am from X Factor Entertainment. Hi, Lavneet Sethi from Sethi Enterprises. Hi, Arun Bansal, Paramount Events. Hi everyone, this is Harchitwan Singh from Wednot. Hi everyone, I am Binay Pal Singh from JBS Event Management Group. I am Parvinder Singh from MK Enterprises. Hi, this is Ashish from Parikma Events Private Limited. Hi everyone, I am Sandeep from Planbooks. Hi, I am Prem from Time Events and Solutions. Hi, this is Hitesh Sharma from Cat Whisker Solution. Amit Rathi from Tycoon Events. Hi, I'm Balram Dhiman from Tycoon Groups. Hi, I'm Ankush from EYP Creations. Hello. Elza Desai, Prabhjot Singh Luthra from Salt and Pepper. Hi, I'm Angad Varia from The Creators. Hi, Karan Rana from The Settlers. Hi everyone, I am from Chetan from The Creators. Saurabh from Invincibles Entertainment. Hello everyone, Vikram from Invincibles Entertainment. Hi, this is Nishant, Soundtree. Hi, Vikas from Agitime Events. हैप्पी फ्रॉम ऑडियो वेव्स. सर हैप्पी सारे ने सर ना दसो अपना प्रभजोत. अच्छा प्रभजोत प्रभजोत ऑडियो साइट एंड साउंड. बैठो लो बैठो प्लीज. मावी जनरेटर जी फ्रॉम मावी. पूरा नाम दसो. धीरेंद्र सिंह मावी जी. आई एम मावी जनरेटर फ्रॉम मावी. मावी जनरेटर जी भाई. और मावी फ्रॉम मावी जनरेटर भाई. मावी ना मावी जनरेटर फ्रॉम मावी भाई. कमाल भाई के लो. हाय एवरीवन, गोपी सिंह फ्रॉम टेस्टो सॉन्ग. Hi, I'm Harpreet, Ebonite Events. Hi, this is Gurjot from Big Shows.
Hi, this is Saurabh from Sublime Event Crew. Hi, I'm at Entropy Productions. Hello everyone, this is Chandra from One Life Events. Hi, good evening, this is Aman from Warlords Communication. Good evening, this is Abdul Sattar from Warlord Communication. Hi everyone, Akhil from Soundtree. Hi, Mani from A2PM Events and Production. Hello everyone, I'm Ramyas from Metropolis Media. Hello, Mani is from Time Events. Hello, Anil from Media Revolution. Manoj from Star Events. Thank you so much, thank you so much. Kai logon ke mere bhi naam hi suna the and good to see you all. Introduction. Shaleen from Residence. अच्छा जी, इसके अलावा बिफोर वी स्टार्ट विद दी एजेंडा जो हमारा है वो ये है कि हम लोग विल हैव अ जनरल प्रेजेंटेशन ऑफ जीएसटी फॉर अवर 20 मिनट्स व्हिच विल बी गिवन बाय वरुण पाल, मिस्टर वरुण पाल, एंड उसके बाद वी विल स्टार्ट विद द क्यू एंड ए सेशन जिसमें हम लोग विल स्टार्ट जो हम लोग क्वेश्चंस प्रिपेयर करके लाए हैं या जो हमारे पास है वो हम मोदी जी से बात शुरू करेंगे उसके लिए. तो सबसे पहले आई वुड लाइक टू वेलकम मिस्टर मुदित सर. Welcome, sir. Mr. Varun Bal, sir. Okay. So we'll start with the general presentation on GST first. Mr. Varun Bal. Check. Hi, good evening all. Good evening all. So I'll just rush through the presentation. It is a small presentation with around 10 to 15 slides. And I'll request all of you to pen down your questions, whatever your queries, so that they can be taken down later. In case you find that I'm going a bit fast, you can let me know. So this is basically an introduction to GST. Now GST is designed as a comprehensive one tax on all goods and services until they are exempt from it. So all goods and services will be covered under the GST. Input GST credits are allowed at each stage to the supplier and to the recipient. ठीक है जी. So GST जो है basically एक single tax है जो कि हर एक good, हर एक चीज जो आप खरीद रहे हैं, जो use कर रहे हैं, या कोई service जो आपको मिल रही है उसके ऊपर लगेगा. ठीक है, ये एक सिंगल टैक्स है गुड्स एंड सर्विसेज के लिए. इसमें आपको इनपुट क्रेडिट मिलेगा. अब इनपुट क्रेडिट को अगर सिंपल उसमें लेके चलें, उसका मतलब है कि जो आपने टैक्स पहले दे दिया है, जब आप आगे उसको पे करेंगे तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं उसके अगेंस्ट. लेट्स से आपको अगर टैक्स 100 रुपए पे करना है और आप उसमें से 18 रुपए या 20 रुपए पहले दे चुके हैं, तो आपको फिर 80 रुपए ही जमा करने हैं. वो 20 रुपए का क्रेडिट आप इनपुट क्रेडिट ले सकते हैं. किस किस चीज का क्रेडिट मिलेगा वो आपको आगे चल के बताते हैं. इससे सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो ये है कि जो कास्केडिंग इफेक्ट होता था, हम टैक्स के ऊपर टैक्स देते थे, वो अब खत्म हो जाएगा क्योंकि आप इनपुट क्रेडिट हर चीज का ले सकेंगे. ओके, सो क्योंकि आप इनपुट क्रेडिट हर चीज का ले सकेंगे तो जो टैक्स के ऊपर टैक्स हम पहले दे रहे थे वो अब खत्म हो जाएगा. इनवॉइस बेस्ड है. अगर आप इनवॉइस नहीं बना रहे हैं या उसके अंदर अपना और रिसीवर का जीएसटी नंबर नहीं डाल रहे हैं तो आप क्रेडिट नहीं ले पाएंगे. सारा कुछ डिजिटल है. इट हैज टू बी ऑन द जीएसटीएन, जीएसटी नेटवर्क के ऊपर होना चाहिए, तभी आप क्रेडिट्स ले पाएंगे. क्या टैक्स होगा? सो ऑल गुड सर्विसेज एक्सेप्ट एक्सक्लूजन्स इंपोर्ट्स एवरीथिंग इज देयर. व्हेन इट विल बी टैक्स्ड, सो इट विल बी टैक्स्ड एट द फाइनल रिसीवर्स एंड. जो डेस्टिनेशन होगी, जो फाइनल रिसीवर है, फाइनली उसको टैक्स का बर्डन बेयर करना है, बट हम सब लोग उसको पे करते रहेंगे और क्रेडिट लेते रहेंगे. सो इनपुट क्रेडिट यहां पे यूज होगा. कौन कौन इसके बीच में आएंगे? सो ऑल मैन्युफैक्चरर, रिटेलर, डीलर्स, इंपोर्टर्स, एक्सपोर्टर्स, ऑल सर्विस प्रोवाइडर्स. सो हर तरह के लोग बेसिकली जो बिजनेस कर रहे हैं, फ्रॉम द प्रोडक्शन टिल द फाइनल कंजम्पशन ऑफ अ गुड, या फिर फ्रॉम द स्टार्ट टू द रिसीविंग ऑफ द सर्विस. तो शुरू से लेके आखिर तक जितने लोग बीच में हैं वो सब इसके बीच में आएंगे. टैक्स रेट्स क्या क्या है?
अभी तक सभी को पता लग गया होगा 0%, 5%, 12, 18 और 28. सो ये अलग अलग टैक्स रेट्स हैं अलग अलग गुड्स के ऊपर. इसके अलावा अगर कोई एडिशनल सेस है तो वो 28% के ऊपर कुछ एक चीजों पे लग रहा है. सो दिस इज बेसिकली अ कंपैरिजन बिटवीन इनडायरेक्ट टैक्स. इनडायरेक्ट टैक्सेस जो अभी तक जितने भी टैक्सेस थे इनकम टैक्स को छोड़ के वो इनडायरेक्ट के बीच में आते थे, चाहे वो सर्विस टैक्स था, वैट था, उन सब में से और जीएसटी में क्या बदला है. तो पहले क्या था, जैसे सर्विस टैक्स था उसका सिंगल रेट था पैन इंडिया, पर अब जीएसटी में वो चीज बदल गई है. डिजिटल इंटरवेंशन नहीं थी सर्विस टैक्स में, आपको सर्विस टैक्स के लिए वहां पे क्रेडिट दिखना जरूरी नहीं था, हम इनवॉइस के बेसिस पे उसका क्रेडिट ले लेते थे अगर हमने सर्विस टैक्स पहले से पे किया है. बाई एनुअल रिटर्न फाइलिंग होती थी, साल में दो बार रिटर्न जाती थी. पेमेंट ऑफ टैक्स वंस अ मंथ थी फॉर प्राइवेट लिमिटेड, और बाकी कंपनीज या प्रोपराइटरशिप के लिए क्वार्टरली हुआ करती थी. असेसमेंट या एडजुडिकेशन सेंट्रल गवर्नमेंट करती थी सर्विस टैक्स के लिए, जो कि जनरली 5 साल में एक बार आता था. जीएसटी में क्या हो गया, सो जो जीएसटी है उसके अंदर दो चीजें डुअल है, सीजीएसटी एंड एसजीएसटी. अभी सीजीएसटी क्या है, सेंट्रल जीएसटी है, और एसजीएसटी स्टेट जीएसटी है. जो लोग चंडीगढ़ में हम लोग यूज करेंगे यूटीजीएसटी, सो वो बेसिकली एक ही चीज है. ये दोनों कुछ नहीं है बट ये हिस्सा है जीएसटी के अंदर, सेंटर का एंड स्टेट का. तो ये हमें डिफरेंट फाइल करना है, बट इट इज 50% ऑफ द टैक्स रेट. सो लेट्स टेक एन एग्जांपल, अगर 12% टैक्स रेट है तो उसमें से 6% सीजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी हो जाएगा, ठीक है, सॉरी सीजीएसटी 6% हो जाएगा और 6% एसजीएसटी हो जाएगा या फिर यूटीजीएसटी. सो स्टेट नहीं है, यूटी है तो वहां पे वो हो जाएगा, सिर्फ आधा आधा टैक्स में वो हो रहा है, बाइफरकेशन है, अदरवाइज ये दो डिफरेंट टैक्स नहीं है. उसके बाद थर्ड है इंटीग्रेटेड जीएसटी. सो आईजीएसटी का मतलब है जब हम इंटर स्टेट ट्रांजेक्ट कर रहे हैं तो हमें पहले ही डिपॉजिट करना है उसे, वो इंटीग्रेटेड जीएसटी है, बट वो रेट फिर भी वही है. सो दीज आर नॉट थ्री डिफरेंट टैक्सेस जो आपको पे करने हैं, दिस इज ओनली वन टैक्स टू बी मेंशन्ड अंडर थ्री डिफरेंट हेड्स एज पर द ट्रांजेक्शन या एज पर द सर्विस और द सप्लाई ऑफ गुड्स विच यू आर अंडरटेकिंग. आप जिस तरह का काम कर रहे हैं उस पर डिपेंड करेगा आप किस किस हेड में किस तरह टैक्स ले रहे हैं, पर ये तीन डिफरेंट टैक्सेस नहीं है. कंप्लायंस जो है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा पैन इंडिया. आपको स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन करनी है, अगर आपके गुड्स स्टेट्स में डिफरेंट स्टेट्स में जाते हैं रेगुलर बेसिस पे तो आपको स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन करनी है, अदरवाइज आपको अपनी स्टेट में तो रजिस्टर करना ही है. स्टेट वाइज मंथली रिटर्न्स फाइल होंगी. सो अगर आप देखेंगे तकरीबन 36 रिटर्न्स फाइल हो रही हैं, एंड वन इज अ एनुअल रिटर्न विच इज टू बी फाइल्ड बिफोर 31st ऑफ दिसंबर ऑफ नेक्स्ट ईयर. कौन सा सर, जो कंप्लायंस इंक्रीज होगा क्योंकि आपको जो रिटर्न्स है वो हर महीने भरनी है. टोटल 3 रिटर्न है जो हर महीने जाएंगी एंड फॉर एवरी स्टेट दैट यू आर डीलिंग इन. हाँ जी सर, अभी जो ये 3 रिटर्न है ये बोलने को 3 रिटर्न है, सर ज्यादा क्लियर कर देंगे उसमें, बट मोस्ट ऑफ इट इज योर एक्सपेंसेस की. जो हम शीट्स बना रहे थे पहले वो पहले अपने पास रहती थी, हम सिर्फ रिटर्न फाइल करते थे फाइनल कंप्यूटेशन. इस बार आपकी वो शीट्स फाइल हो रही हैं, सो बेसिकली वो दो हैं और एक आपकी फाइनल कंप्यूटेड रिटर्न है. हम जब आगे इसमें जाएंगे एक स्लाइड है जो आपको बताएगी वो रिटर्न कैसे बन रही है. एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लायंस एंड पेमेंट कैन ओनली बी डन डिजिटली, वो हमने पहले भी डिस्कस किया. पेपर वर्क सिर्फ आपके एंड तक है, जो कुछ भी गवर्नमेंट को आप फाइल करोगे दैट इज ऑल डिजिटल. जीएसटीएन है, जीएसटी नेटवर्क है, सब कुछ उसके ऊपर फाइलिंग होगी. क्रेडिट ब्लॉकेज, अगर मैचिंग ऑफ जो वेंडर है एंड जो रेसिपियंट है अगर उनके बैलेंसेस मैच नहीं कर रहे हैं तो क्रेडिट ब्लॉक हो जाएगा. तो अगर आप जो क्रेडिट रेज कर रहे हैं, इनपुट क्रेडिट जो आप ले रहे हैं, अगर उस तरफ से वो फाइल नहीं किया गया तो वो मैच नहीं कर रहा है, देन इट विल बी ब्लॉक. आप उसको क्रेडिट को तभी ले सकते हैं जब वो देने वाले ने वहां पे पूरी तरह से जमा किया हुआ. इज इट क्लियर? ओके, सो दिस इज बेसिकली जो टैक्सेस हैं ऑन द लेफ्ट, जो सारे के सारे जीएसटी के अंदर सब्ज्यूम हो रहे हैं, और राइट साइड में कुछ एक टैक्सेस हैं
जो जीएसटी के बावजूद भी चलते रहेंगे. सो जो चलते रहेंगे उसमें कस्टम्स ड्यूटी एंड एक्सपोर्ट ड्यूटीज है, एक्साइज ड्यूटी ऑन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, टैक्सेस अदर देन स्टैंप ड्यूटीज और रजिस्ट्रेशन वगैरह के लिए जो स्टैंप ड्यूटीज लगती थी वो वाले हो गए. सॉरी, स्टेट लेवीज में स्टैंप ड्यूटीज अगेन, टैक्स ऑन एंटरटेनमेंट एंड अम्यूजमेंट, टैक्स ऑन सेल ऑफ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, पेट्रोल डीजल उसके ऊपर जो भी टैक्सेस है वो अभी इसके अंदर नहीं आए हैं. टैक्सेस ऑन प्रोफेशन ट्रेड्स एंड एम्प्लॉयमेंट्स, टैक्स ऑन एल्कोहल लिकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, टैक्स ऑन कंजम्पशन और सेल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर भी नहीं है, टैक्सेस ऑन व्हीकल्स एंड टोल टैक्सेस. सो दे विल स्टिल बी देयर, दे विल बी लेविड एंड जीएसटी उसके अलावा एक अलग से टैक्स होगा. Pardon? So all the taxes on the right hand side, जो ये हैं basic customs duty, export duties and all, these will still be levied. इसके अलावा GST है. So all the taxes on the left have been culminated into one tax which is GST. But जो right side में, so your stamp duties, your toll charges, your electricity क्या जो taxes थे, right? So these will always be stay there. नहीं नहीं, आपको input सिर्फ GST के against GST का मिलेगा. राइट सर, जो एंट्री ऑफ टिकट है उसके ऊपर अलग रेट्स हैं, वो जीएसटी आ रहा है. अब एंटरटेनमेंट टैक्स अगर उसमें है, दैट इज अ डिफरेंट थिंग इफ इट इज देयर. अदरवाइज इट इज देयर इन लाइक मूवीज में जो एंटरटेनमेंट टैक्स है, इट विल स्टे देयर. एनी लाइव इवेंट, लाइव इवेंट के केस में क्या होगा? Yes, it is. But kuch some this thing has been given to the local bodies also. Like Municipal Corporation Chandigarh is levying a tax of another 20% to the movie halls. That is not an entertainment tax. The entertainment tax is collected by the excise department. That is 25%. That is a part of GST now. Chalo, ye mera question hai. We'll ask this question. Theek hai, we'll finish the presentation. Let us finish the presentation first. Iske baad Q&A hai. We'll give maximum time to Q&A. Okay. So how the GST would be levied? Do cheezein dekhi jayengi. So location of service provider and the place where it is being provided. Uske baad we'll see at the nature of good or the service to decide the rate of tax. And then is it inside India or is it outside India? If it is inside India, then we see two things. One is interstate, that is the service or the good is being transferred between two states, or it is intrastate, that is within the state. Clear? So now intrastate transaction mein agar hum leke chalte hain, so we've taken an example of Chandigarh. Abhi we were paying service tax, now it will be Chandigarh UTGST plus CGST. That will be the total of the tax rate as per the service. Jo bhi slab aayega, un dono ko 50-50 isme hum file karenge. In case it is an interstate, then it is Chandigarh and Punjab. We've taken the example, so example can be anything. Pehle we were just paying service tax. Now it will be IGST, integrated GST aa jayega yahan pe. Because we are moving within two states. Now, event organizing services के लिए place of supply को हम अगर देखते हैं, there are two types of persons you are providing the service to. One who is registered as a GST number holder and the other who is a unregistered person. तो जो registered person है, आप उसके लिए within India event कर रहे हैं और उसकी location भी within India है. तो जो उसका registered location है, वहाँ का tax के हिसाब से उसको किया जाएगा. So suppose you are doing an event for a company which is registered within Chandigarh. Right, and you are also registered in Chandigarh, तो हम उसको intrastate के हिसाब से pay करेंगे. Unregistered person है, within India you are doing it, client की location भी within India, तो location of event पे depend करेगा. Now, जो client आपका है, he or she is not a registered GST number holder. Right, तो उस case में
उसकी लोकेशन में जहां हो रहा है उसके हिसाब से जीएसटी की फाइलिंग होगी. अनरजिस्टर्ड पर्सन है आउटसाइड इंडिया एंड इवेंट इज हैपनिंग विद इन इंडिया, तो उसका जो है एडवांस टैक्स होगा, यहां पे रह गया एडवांस टैक्स हो जाएगा एज पर द रजिस्ट्रेशन ऑफ योर कंपनी उस हिसाब से. देन अनरजिस्टर्ड पर्सन है एनीवन, इवेंट कहीं भी हो रहा है बट आउटसाइड इंडिया इज द लोकेशन, राइट? सो उसमें लोकेशन ऑफ इवेंट को हम लेंगे. सॉरी देयर इज सम कंफ्यूजन ओवर हियर, राइट? सो इन दैट केस बेसिकली द योर रजिस्ट्रेशन विल बी टेकन एंड उसके हिसाब से उसमें होगा. नाउ एडमिशन टू एन इवेंट, एनी पर्सन अगर उस पर चार्जेस लग रहे हैं, सो दिस इज एडमिशन टू एन इवेंट का जो आप कर रहे थे उस केस में, जहां पे आप इवेंट कर रहे हो वहां पे उसकी जीएसटी टैक्सेशन हो जाएगी. लास्ट पॉइंट इज ओनली अबाउट द चार्जेस ऑफ एडमिशन इनटू एन इवेंट. ये उसी को थोड़ा सा ग्राफिक में दिखा रहे थे. प्लेस ऑफ सप्लाई, सर्विस प्रोवाइडर एंड रिसिपिएंट बोथ आर इन इंडिया. So the event related services, registered location or location of the event will do it. And in case the service provider or recipient, one of them is not in India, is outside, तो event related services का location of the event के हिसाब से होगा. And services अगर आप कोई on board vessel or a conveyance कर रहे हैं तो first destination of the vessel or location of the first destination के हिसाब से उसका GST pay होगा. These are the key rates. 5%, 12%, 18% and 28%. 5% में selling of space for advertising and in print media. Economy class flight tickets. 12% में temporary transfer or permitting the use or enjoyment of any intellectual property. Other than economy class flight is in 12%. 18% organization of an event and all other taxable services, rates of which are not specified here. 28% services by way of admission to entertainment events or access to amusement facilities. Accommodation in 5-star hotels where room rents are above rupees 5,000. Exempted services and RCM. RCM is reverse charge mechanism. Exempted is ticket revenue of circus, dance or theatrical performances including drama or ballet, award function, concerts, pageants, musical performance or any sporting event other than a recognized sporting event where the value of the ticket is less than rupees 200. Zero rated is export of goods or services or both, supply of goods or services to an SEZ developer or SEZ unit. Under 100% RCM. RCM is reverse charge mechanism. Next slide we will cover what is RCM. So sponsorship services to any body corporate or partnership firm, import of services, director services to a company, radio taxi or passenger transport services provided through electronic commerce operator. Now what is reverse charge mechanism? Here the liability to pay the tax is on the recipient for goods or services received instead of the supplier of such goods or services. Reverse charge on services, a concept which is still eligible under current regime. Under GST regime, the same is extended to goods as well. Categories of supply of goods or services on which tax is payable on reverse charge basis has been notified. Mandatory registration for persons required to pay tax under reverse charge irrespective of the threshold. Reverse charge jahan pe bhi apply karega, the threshold for various states which is 10 lakhs or 20 lakhs will not be eligible. Under reverse charge mechanism, recipient to issue invoice on date of receipt of supply from an unregistered person. A registered person procuring taxable goods or services from an unregistered person will be required to pay tax under reverse charge basis. So whenever you are dealing with someone who is an unregistered person, aapko us service ke upar tax jo hai deduct karke wo submit karna hai, that is your liability, ye uski liability nahi hai.
Now this is time of supply services. Forward charge is normal, जहाँ पे आपको you don't have to submit deposit the tax, but you're paying the tax to the next service recipient. So forward charge के अंदर अगर within time limit supply of service हो रही है, उसमें कोई delay नहीं है. Then earlier of these two things, which is issue of invoice or receipt of payment. So you have to make the payments. In this case, earlier issue of invoice or receipt of payments. When the service is not within the time limit, earlier of either provision of service or receipt of payments. In any other case, so iske ilawa agar koi case generate hota, then recipient of services in books of accounts of recipient. So jab aapne receipt of books mein accounts mein kiya hai for the date of service, aapko uske hisab se payment karni hai. In reverse charge mechanism, earlier of the two, which is either the payment when you received it, payment made, or 60 days from the date of issue of invoice. Advances received ke upar bhi you have to pay GST. Advances are liable to GST on receipt of advance towards supply of goods. So aapko koi bhi advance mila towards event, towards supply of goods, uske upar you are liable to pay GST. Receipt voucher to be issued to customer evidencing receipt of advance. Details of the advances to be disclosed in GSTR 1. So this is the first return ka jo form hai, that is GSTR 1 in the month of receipt. So jo aapko advance mila wo jis mahine mein mila us mahine ki GSTR 1 mein aayega. Tax invoice to be raised on actual supply of goods or services. Details of the same to be uploaded in GSTR 1 in the month of actual sale. So advance आपने उस महीने में कर दिया and balance जब आप actual sale होगी या actual receipt होगी उस time पे आप GSTR 1 में उस महीने वाले GSTR 1 में उसे upload करोगे. Now conditions for availing input tax credit. आप किस किस चीज का input tax credit ले सकते हैं? Receipt of goods or services, inward supply not listed as ineligible for credit. So there's a list of goods and services which are ineligible for credits. उसके अलावा आप सब पे ले सकते हो. टैक्स इनवॉइस और डेबिट नोट मस्ट बी रिसीव्ड इन प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट. सो उसके अंदर बेसिकली प्रेस्क्राइब्ड एक ही चीज है कि आपके दोनों के जीएसटी नंबर्स होने चाहिए. वेंडर अपलोड्स द टैक्स इनवॉइस डिटेल्स इन द जीएसटी रिटर्न एंड पेज द टैक्स टू द गवर्नमेंट. ओनली देन यू कैन टेक अ इनपुट क्रेडिट एंड जीएसटी रिटर्न इज फाइल्ड. These are the input supplies which are ineligible for input credit. Goods or services or works contract services received for construction of immovable property unless recipient is in same business. Rent a cab, travel benefits extended to employees. Goods disposed by way of gift or free samples. Motor vehicles and other conveyances unless recipient in business of sale or hiring vehicles or providing motor training or used for transportation of goods. Life insurance, health insurance when non-statutory extended to employees. So non-statutory matlab ki aap apni marzi se apne employees ke liye le rahe hain. It is not as per the law. Goods lost, stolen, destroyed or written off or disposed of. Food and beverages, outdoor catering, unless recipient is in same business. Membership of a club, health and fitness center. All the goods and services for personal consumption, beauty treatment, health services, cosmetic and plastic surgery, unless used by taxable person for making outward supply of same category. Non-taxable or exempt supplies. Now these are the GSTR returns. So GSTR 1 is a monthly return on outward supplies. This is to be filed by 10th of next month. GSTR 1 a monthly hai, details supplied by the recipient. Jisko service mili hai, wo details supply karega, auto populate hogi aapke liye. GSTR 2 inward supplies. 15th of next month you have to file. GSTR 2A next day populate hoga agar aapke vendor ne ya supplier ne details supply kar diye hain to.
GSTR3 is the monthly return, which you have to file by 20th of next month. Then GSTR6 is ISD return, which is to be filed by 13th of next month. GSTR6A, this is details furnished by the supplier to ISD recipient. This is again auto-populated, so isme aapko kuch nahi karna hoga. And then GSTR9 is an annual return, which will be a culmination of all these returns. So this is the basic process of filing all these returns. GSTR1 is to be uploaded by the company on GSTN portal. Humne GSTR1 file kar diya. Similar, GSTR1 will be filed by the vendor of the company. Basis GSTR1 of the vendor, GSTN shall auto-populate GSTR2A for you. GSTR2A will be available to the company after due date of filing of GSTR1. The company can alter the details of inward supply. So, agar aapko lag raha hai ki uske andar kuch alter karna hai, to inward supply ki details you can alter in form GSTR2. Additional details like creditable inward supplies, non-creditable or non-taxable inward supplies. Such altered details will be electronically available to the supplier in GSTR1A. So, आपने वन फाइल करी, उसने भी वन करी, वो आपके पास एस 2A आ गई. 2A के अंदर अगर आप कुछ ऑडिट करते हो तो वो उसके पास एस 1A आ जाएगी. The supplier may accept or reject the changes in GSTR1A by 17th of the month succeeding the return period. So, अगर आपने जो corrections करी हैं वो सामने वाले को मंजूर नहीं है और वो उसको reject करना चाहता है तो वो वैसा कर सकता है, या आपके केस में जो उसने करेक्शंस करी हैं आप उसे रिजेक्ट करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो. मंथली रिटर्न टू बी फर्निश्ड इलेक्ट्रॉनिकली इन GSTR3 पार्ट ए ऑफ द GTR विल बी ऑटो पॉपुलेटेड बेसिस GSTN1 and 2. सो उसमें से आधी तो वो खुद ही ऑटो पॉपुलेट हो जाएगी जो आपका GSTR1 and 2 होगा. टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी अमाउंट टू बी पेड फ्रॉम इलेक्ट्रॉनिक कैश और क्रेडिट लेजर and to be reflected in part B of GSTR3. The details relating to claim of ITC, input tax credit, on inward supplies shall be matched after filing of GSTR3. Input tax credit shall be considered matched when ITC claimed is less than or equal to output tax paid by supplier and supplier has furnished a valid return. Final acceptance of input tax credit shall be electronically made available to recipient in GST MIS-1. So that's it. Thank you. Thank you, Warren. Thank you so much, Warren. So, I'm sure हम लोगों के पास questions ready होंगे. We can just shoot it to Mudit. Mudit, can I please have you here? Bring it on. So good evening everyone. कितने लोग चंडीगढ़ से belong करते हैं, कितने पंजाब, हरियाणा, कहाँ कहाँ से आए हुए हैं? Which mostly चंडीगढ़? Mostly चंडीगढ़. Mostly having their business registered in चंडीगढ़ और मोहाली, पंचकुला. Yes. Yes. Mohali and Panchkula. Yeah. Also. Hmm. Anybody outside Mohali, outside Tri-City? Kahan pe sir? Ambala, Haryana. Haan ji. Aap sir? Ambala. That's Haryana. Okay. Theek hai. So, let's start with the questions. Kaun start kar raha hai? Haan ji sir. Okay, the client asks for an HCN number, right? Now, they ask for a six-digit code. Now, what does that six-digit code means? I would like to know your business first. We are into events. Event manager? Yeah, yeah. Aapko HCN ki zarurat hi nahi hai. But the client insists ki nahi, mereko chahiye. Aap unko batao, main event manager hoon, service provider hoon, not a seller of goods.
HSN code is basically for seller of goods. Services के लिए SSC code है. SSC code, अच्छा. अगर SSC code में 6 digits मांगता तो वो available है online, आप आराम से ढूंढ सकते हैं. It's a notified list. No, no, but उसमें भी different services आगे mention हुई हुई हैं. Now उसमें वैसे तो SSC code से कुछ फर्क नहीं पड़ता है. अभी जैसे सर्विस टैक्स में देवे अकाउंटिंग कोड्स, सर्विस टैक्स अकाउंटिंग कोड्स, जब आप टैक्स जमा कराते थे आप अकाउंटिंग कोड देते थे, उससे कुछ फर्क पड़ता था? आपने गलत अकाउंटिंग कोड में टैक्स जमा भी करा दिया, इट डिडंट मैटर एट ऑल. तो सर्विस अकाउंटिंग कोड आपको मिल जाएंगे, इवेंट मैनेजमेंट के अलग से कोड है तो वो आपको मिल जाएंगे, वो आप दे सकते हैं. बट इट डजंट, आपकी टैक्स लाइबिलिटी उसके क्रेडिट पे कोई फर्क नहीं पड़ता सर्विस अकाउंटिंग कोड से. इट्स जस्ट जस्ट फॉर द पर्पज ऑफ रिपोर्टिंग. No, but we've been told ki that has to match with the client's... Nahin, aisa kuch nahi hai. Koi fark nahi padta. So they're saying ki agar mismatch aayega, as a vendor, if I have written some code and as a recipient, he's taken some other code, there'll be mismatch. Nahin hoga. No, but that's... It doesn't matter. But that's the problem we are facing with the bigger clients. It doesn't matter. कुछ जो आपका SSC कोड आप अडॉप्ट कर रहे हैं वो उसको बता दीजिए, वो आप अपने इनवॉइस में फॉलो कर लीजिए. सिंपल सी बात. कोई भी नहीं, इवेंट मैनेजमेंट का आपको SSC कोड मिल जाएगा, इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है. आपको 6 डिजिट का देना है, 8 डिजिट का नहीं देना, ठीक है? दूसरा, उसमें से कोई भी कोड आप अडॉप्ट कर लीजिए आपके बिजनेस से रिलेटेड है, वो आप अपने क्लाइंट को दे दीजिए. चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है. इट इज जस्ट फॉर द पर्पज ऑफ रिपोर्टिंग. कोई मिसमैच मैचेस उसके बेसिस पे नहीं होगा. डोंट वरी. ये रिटर्न फॉर्मेट्स थे इनिशियली, आई वुड से 3 months बैक, उसमें ये कोड मैटर करते थे. आज की डेट में कोड्स मैटर इतना करते ही नहीं है. आपको एक एक ट्रांजेक्शन का SSC कोड रिटर्न में देना ही नहीं है. तो मैचिंग की बात ही नहीं बची. You don't have to mention कि इस SSC कोड का मैंने इतनी सेल की, इस SSC कोड की इतनी सेल की, वो देना ही नहीं आपने. अगर वो देना होता तो मैचिंग की बात होती ना. वो आपको रिटर्न में जब डेटा ही नहीं जाएगा. ऑन द इनवॉइस, ऑन द इनवॉइस, यस. सो ऑन द इनवॉइस इट हैज टू बी मेंशन, बट आपके रिटर्न में मैचिंग मिसमैचिंग की जो बात कर रहे हैं वो कोई फर्क नहीं पड़ता. SSC कोड आपको, HSN कोड इज ओनली फॉर गुड्स. No, no, that we... So you have to mention SSC code on the invoice, that is correct. I am not saying that you have to follow SSC code. No, but then you understand that we have a consolidated billing. It is not only on the light, sound or whatever. It has catering also part of it, photography also part of it and other things as well. So in that case, what do we do? Aapke paas list hai abhi? Haan, matlab, mujhe dikha de, populate the list. Mujhe dikha de, abhi aapko answer deta hu main. हाँ, जो लिस्ट है SSC कोड्स की, अभी आंसर दे दो. अच्छा, SSC कोड्स की. हाँ, SSC कोड्स की. जैसे अब जैसे हम लोग अलग अलग सर्विसेज कर रहे हैं, उसके अंदर कुछ 28% की भी आ रही हैं. अगर आप उस स्लाइड पे जाओगे पीछे, ये वाला, हाँ. अब इसके अंदर हम जब हम इनवॉइस रेज कर रहे हैं, हम 18% पे कर रहे हैं, बट इनमें से कोई भी सेलिंग, इसमें से 28% की भी हमारे इनवॉइस का पार्ट होगी. दैट्स ओके, दैट्स नॉट एन इशू. दैट्स नॉट अ इशू. सो वी कैन टेक अ ट्रेंड फॉर 28%. बेसिकली GST कंसोलिडेट्स टैक्सेशन ऑन गुड्स एंड सर्विसेज. गुड्स पे अभी अलग अलग टैक्सेस लग रहे थे, सर्विसेज पे अलग अलग लग रहे थे. गुड्स पे अभी VAT, एक्साइज, ये सारे टैक्सेस लग रहे थे. सर्विसेज पे सर्विस टैक्स लग रहा था. तो ये जस्ट अ मिनट. तो ये सारे टैक्सेस उन्होंने कंसोलिडेट कर दिए अंडर GST, ठीक है? अब कुछ गुड्स के अलग टैक्सेस होंगे, कुछ सर्विसेज के अलग टैक्सेस होंगे. अभी हम सर्विस इंडस्ट्री की बात करें, बट आपको एक मैन्युफैक्चरिंग के एग्जांपल देता हूँ. मैन्युफैक्चरिंग में अलग अलग गुड्स यूज होते हैं, अलग अलग गुड्स यूज होते हैं. कोई भी आप प्रोडक्ट बना रहे हैं, या लैपटॉप बना रहे हैं, लैपटॉप बनाने के लिए अलग अलग प्रोडक्ट्स यूज होंगे. लैपटॉप पर से इज अंडर 12% कैटेगरी अंडर GST, ठीक है? बट इसमें जो स्क्रीन यूज हो रहा है TFT, वो अलग कैटेगरी है. प्लास्टिक प्रोडक्ट्स 18% कैटेगरी है, अलग अलग हो रहे हैं. फाइनल प्रोडक्ट 12% में. सिमिलरली हम जो सर्विस दे रहे हैं, दैट इज इवेंट मैनेजमेंट सर्विस. इवेंट मैनेजमेंट इज अंडर 18% कैटेगरी. तो उस पर जो भी मेरे इनपुट्स आ रहे हैं, चाहे वो 28 के हैं, चाहे वो 18 के हैं, चाहे 12 के हैं, चाहे 5 के हैं, चाहे वो एग्जम्प्ट है, उससे भी फर्क नहीं पड़ता. ये बिल लैपटॉप का कर रहे हैं, आपको बिल अपना इवेंट मैनेजमेंट सर्विस का करना. हाँ, बताइए.
आपको आगे से अंडर जीएसटी इट इज एडवाइजेबल आप इवेंट मैनेजमेंट सर्विस को बिल करें. आपको मैं इसका फायदा बताता हूँ. आई विल गिव यू व्हाई इट इज बेनिफिशियल. और जीएसटी आने के बाद कंपनीज विल प्रेफर गोइंग टू इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज फॉर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इवेंट्स. लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ कोई भी दिल्ली की कंपनी बता दो जिसका यहाँ ऑफिस नहीं है. एनी कंपनी प्लीज. कोई कंपनी जो दिल्ली में है बट उसका ऑफिस चंडीगढ़ में नहीं है. विस्क्राफ्ट ठीक है. विस्क्राफ्ट अंडर द करंट, अब तो जीएसटी हो गया करंट, बट पुराने रिजीम में विस्क्राफ्ट अगर चंडीगढ़ में कोई होटल बुक कराता मैरियट, सर्विस टैक्स लगता था एंड लग्जरी टैक्स लगता था. वर दे एलिजिबल टू टेक क्रेडिट ऑफ दोस टैक्सेस? मिलता था उन्हें क्रेडिट? मिलता था सर्विस टैक्स? ना मिलता था. वैट और लग्जरी टैक्स नहीं मिलता था. जीएसटी में वैट, लग्जरी टैक्स एंड सर्विस टैक्स नहीं लगेगा. क्या लगेगा? जीएसटी. बट एक दिल्ली की कंपनी को जो कि विस्क्राफ्ट है उसे चंडीगढ़ के होटल का जीएसटी का क्रेडिट नहीं मिलेगा. उसको चंडीगढ़ के होटल का एक्सपेंस जो है बिल है उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा. तो दे विल प्रेफर गोइंग इट थ्रू अ इवेंट मैनेजमेंट कंपनी. इवेंट मैनेजमेंट कंपनी विल बुक द होटल्स ठीक है, बाकी अपने करेगा काम. वो उसका एक्सपेक्ट उसका वो क्रेडिट लेगा और आगे इवेंट मैनेजमेंट सर्विस का इनवॉइस रेज करेगा एंड दैट कस्टमर विल गेट क्रेडिट ऑफ फुल दैट अमाउंट. तो इट इज बेनिफिशियल फॉर कंपनीज ऑल्सो टू गो टू इवेंट मैनेजमेंट कंपनी अंडर जीएसटी. बिल्कुल मिलेगा. आउटपुट 18 का दोगे. ठीक है, आप सिर्फ होटल का बिल नहीं कर रहे, यू आर गिविंग अ कॉम्पोजिट सप्लाई विच इंक्लूड्स इवेंट मैनेजमेंट, होटल्स, ट्रैवल, बाकी पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज करने का. लेकिन मोदी जी जो विस्क्राफ्ट है वो भी इवेंट कंपनी है. अच्छा वो भी इवेंट कंपनी है. Even then, if they don't have their office in Chandigarh, they are not getting any. They are not getting credit of hotels. I'm talking about hotels. Okay, as of now, hotels. I'm talking about hotels. ठीक है. सर एक request है, आप लोग जो भी हम लोग questions put on कर रहे हैं ना, आप एक mic जरूर ले लेना, because we are recording everything for you. कल को हमारे पास देगा, आप mic में बात करेंगे तो उसमें ना आपका recording हमारी ठीक रहेगी. थोड़ा सा ध्यान रखिएगा. मैंने ये notice नहीं किया था. So just a thought. I'll give only legal answers. I'll give only legal answers. okay. Sanjeev, this is wrong, man. take it. Sir, light जल्दी आ गया, light जल्दी आ गया, पता लग जाता है. हाँ जी. So. Okay. Now. Sorry. मुझे अगर हमें उसका input चाहिए GST का, तो हमें local GST number लेना पड़ेगा. Specifically for hotels. लेना पड़ेगा. जीएसटी में बेसिकली दो टाइप की ट्रांजेक्शन्स है, इंटरस्टेट एंड इंट्रास्टेट. ठीक है, इंटरस्टेट एंड इंट्रास्टेट दो तरह की ट्रांजेक्शन्स है. होटल की ट्रांजेक्शन कभी भी इंटरस्टेट नहीं होगी. होटल की ट्रांजेक्शन कभी भी इंटरस्टेट नहीं होगी बिकॉज दैट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू अ इमूवेबल प्रॉपर्टी. तो होटल कभी भी इंटरस्टेट बिलिंग नहीं कर सकता. मैरियट कभी भी एक दिल्ली के विस्क्राफ्ट को इंटरस्टेट बिलिंग नहीं कर सकता जिससे दिल्ली में विस्क्राफ्ट क्रेडिट ले ले. सो इट विल ऑलवेज डू अ सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी बिलिंग. हमेशा वो सीजीएसटी एसजीएसटी बिलिंग करेगा. मैं काफी सारे स्माइलिंग फेस देख रहा हूँ कि ठीक है. हाँ जी. सो जीएसटी में एक्चुअली में कंपनीज को भी फायदा होगा. इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज के पास जाने के लिए जीएसटी में कंपनीज को उनकी कॉस्टिंग कम होगी, उनको फायदा होगा. बहुत सारे खर्चे जो उनके लिए कॉस्ट बनते थे आज के डेट में जीएसटी में, उनका उनको क्रेडिट मिलेगा इफ दे राउटेड थ्रू इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज. ओके, नाउ कमिंग बैक टू द सेम दिस थिंग कि हमारे जो बिल्स होते हैं वो जनरली आर कंसोलिडेटेड, विच मीन्स F&B इज ऑल्सो पार्ट ऑफ इट एंड अदर थिंग्स आर ऑल्सो पार्ट ऑफ इट. नाउ डिफरेंट सर्विसेज के ऊपर डिफरेंट जीएसटी रेट्स हैं. So when we are billing the client, what should we charge? 18%? No. Event management service. No. Event management services is fine. But event management services में उसमें हम F&B भी दे रहे हैं. Consolidated bill करिए. See, the wording you use on your invoice is very important in GST.
अगर आपने होटल का अलग से बिल कर दिया तो उस पे आपके कस्टमर को क्रेडिट नहीं मिलेगा, बिकॉज होटल में आप हमेशा चंडीगढ़ का सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाएंगे। चंडीगढ़ में एसजीएसटी है, यूटीजीएसटी है, तो सीजीएसटी एंड यूटीजीएसटी लगाएंगे। तो इट इज वेरी मच एडवाइजेबल अंडर जीएसटी हम उसको कंसोलिडेट करके एज इवेंट मैनेजमेंट सर्विस दे, कंपनीज के लिए भी बेनिफिशियल है और हमारे लिए भी बेनिफिशियल है। आपका मार्जिन भी तो होता है। कुछ केसेस में क्या होता है, कंपनीज हमसे डिटेल बिल मांगती हैं, एक बिल के अंदर हमने क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड की हैं, उसको मेंशन करना होता है। डिटेल्स आप दे सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत, उसमें होटल का हमने दिया, हमने उनको गिफ्ट के लिए कुछ आइटम्स दिए उसका हमने दिया, तो उन सब के लिए उसमें कैसे करेंगे हम? सी, जब आपका एग्रीमेंट हो रहा है, एग्रीमेंट हो रहा है, उस समय हम उन चीजों को मेंशन करो एग्रीमेंट में दैट ये सब चीजें हम देंगे और उसकी तो हम कंसोलिडेट वैल्यू ये देंगे या इतने इसके ऊपर में ये मार्कअप लेंगे टोटल, विल बिल यू टोटल अमाउंट। सी, 10 रुपए इसका, 15 इसका, 20 इसका, 25 इसका, प्लस हमारा मार्जिन, टोटल हम 100 रुपए बिल करेंगे फॉर इवेंट मैनेजमेंट सर्विस, विल अरेंज एवरीथिंग फॉर यू और मैं 100 रुपए बिल करूंगा फॉर इवेंट मैनेजमेंट सर्विस। सो इट्स दिस मेक्स थिंग्स सिंपलर। इसका फायदा क्या होगा, इसका फायदा क्या होगा, अगर आपका कस्टमर, प्लीज लेट्स हैव डिस्कशन आफ्टरवर्ड्स, अभी मेरे से करते हैं। अगर आपका कस्टमर रजिस्टर्ड है जीएसटी में, इट्स अ रजिस्टर्ड पर्सन, कोई कॉर्पोरेट है, उस टाइप के लोग हैं, तो उनको हम आराम से क्रेडिट दे सकते हैं। अगर कस्टमर आपका अनरजिस्टर्ड है, मान लो कोई वेडिंग फंक्शन है, इस टाइप की चीजें, उसमें उसको क्रेडिट भी नहीं चाहिए, जैसे ये वाली स्लाइड है। सो इफ योर कस्टमर इज अनरजिस्टर्ड देन इट डजंट मैटर टू यू, बट जहां पे रजिस्टर्ड है वहां पे उसको आराम से क्रेडिट दे सकते हो। हाँ जी, एक पार्ट तो ये जो गाड़ियां हम लेके जा रहे हैं, सामान सपोज टू बी टेंट लेके जा रहे हैं या साउंड लेके जा रहे हैं या कुछ भी लेके जा रहे हैं, उसके लिए बिल कैरी करना हमें जरूरी होगा? आपका काम क्या है थोड़ा बताएंगे? ऑडियो विजुअल, जो आपके पीछे सारा कुछ लगा हुआ है जिस पे आप बोल रहे हैं। आप चलान पे ले जाइए, चलान पे नहीं, मैं वही पूछ रहा हूँ ना, चलान पे लेके जा सकते हैं ना, उस पे सिर्फ जीएसटी नंबर मेंशन होना चाहिए हमारा। चलान का फॉर्मेट है लॉ में, उसको उस फॉर्मेट के बेसिस आप चलान प्रिंट, क्योंकि हमारा सामान तो सारा दिन मूव आउट ही करना है, सारा दिन आना जाना है, ये ना वो बिल नहीं है जी, बिल तो चलान चलान पे लेके, चलान पे लेके जा सकते हैं प्रोविजन। और दूसरा, अगर जैसे सपोज टू बी हम फ्लेक्स प्रिंट करा रहे हैं या कोई बोर्ड बनवा रहे हैं या कुछ करा रहे हैं, हम बिलिंग कर रहे हैं 18% पे, वो हमें 28% चार्ज करेगा, हम कैसे बिल करेंगे? हम 18% पे करेंगे, वैसे कैसे? आपने फ्लेक्स प्रिंट कराया और आपका आउटपुट क्या है? सपोज टू बी अभी पूरा इवेंट हो रहा है, मैंने स्टेज भी दे दिया, मैंने पीछे ब्रांडिंग भी दे दी, मैंने फ्लेक्स प्रिंटिंग भी करवा ली सारा, अब मुझे फ्लेक्स प्रिंटिंग वाला मुझे बिल करेगा कितने परसेंट पे करेगा? वो अलग अलग स्लैब्स है, 12% 18% 28% पे करेगा। अब मैं 18% पे बिलिंग करूंगा 28% लेके? अगर आप कॉम्पोजिट सप्लाई करके बिल कर रहे हैं, अगर फ्लेक्स का अलग बिल कर रहे हैं फिर तो वो उसके रेट पे जाएगा, अगर उसको कॉम्पोजिट बिलिंग कर रहे हैं तो आपको जो आपका टैक्स रेट उस पे बनता है वही बिलिंग करनी है, वो 18%। सो दैट मींस जो 28 में लेकर भी 28 पे करके मेरे को 18 का इनपुट मिल रहा है? नहीं, 28 का इनपुट मिल गया ना आपको। कैसे मिला? क्लाइंट को तो मैं, क्लाइंट को तो मैं 18% पे बिल कर रहा हूं ना। आपका मार्जिन भी तो है, मार्जिन तो मेरे लिए ना, तो आपको बेनिफिट हो रहा है सर, दिक्कत क्या है? 10% का मार्जिन हो गया भाई दादा, वो 28% लेके 18% ही दे रहे हैं। आपको क्रेडिट लॉस नहीं हो रहा, आपने अगर 28% टैक्स पे किया, गवर्नमेंट आपको पूरा उसका क्रेडिट दे रही है, पूरा क्रेडिट दे रही है उसका। चालान बना लियो ना, जो 28% वाली आइटम्स है, तो 28% वाली अगर आइटम्स उस पूरी बिलिंग का एक मेजर पार्ट बनता है तो 10% कम्स एज अ प्रॉफिट टू मी एज अ प्रॉफिट। See, you get a credit of that, na? Huh? Achha, you get a credit, you can adjust it in next... Haanji? See, this... It is... Agar main se bolu, pure profit bhi nahi hai. Aapne tax pay kiya tha, uska aapko credit mil gaya. Basically, you can adjust your pricing according to that. Excuse me. Tax at the same time. Hello? Haanji. जिसके अंदर आप कह रहे हो रजिस्टर्ड पर्सन है, इवेंट ऑर्गेनाइजर जो कंपनी है वो रजिस्टर्ड है और उसका क्लाइंट रजिस्टर्ड है, सर्विस दी, दोनों क्लाइंट और कंपनी आर बेस्ड इन चंडीगढ़, सर्विसेज ली उन्होंने दिल्ली में, तो उस केस में मेरे पास नंबर दिल्ली का चाहिए? नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। एंड व्हाट
अगर अगर अनरजिस्टर्ड है तो चाहिए मेरे को नहीं चाहिए तब भी नहीं चाहिए तब भी नहीं चाहिए मैं उसका उसमें डिटेल्स बता दूं हां जी आपका क्या व्हाट इफ कि मैं यहां से जाकर किसी ऐसी स्टेट में काम करने जा रहा हूं जहां मेरा ऑफिस नहीं है द क्लाइंट इज गोवा का आई एम गोइंग टू गोवा टू ऑर्गेनाइज इवेंट फॉर हिम देयर सो उस केस में मेरा कैसे होगा देखिए डू आई हैव टू बी रजिस्टर्ड इन गोवा एज वन यू डोंट नीड टू रजिस्ट्रेशन आपके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है कुछ एक्सपेंडिचर्स है सच एज होटल एक्सपेंसेस अगर वो आप जाके लेट से आप कर रहे हो कैलकटा जाके इवेंट कर रहे हो ठीक है यू आर इन चंडीगढ़ क्लाइंट इज इन गोवा और कैलकटा जाके इवेंट कर रहे हो ठीक है जनरली मोस्ट ऑफ द एक्सपेंसेस का आपको इनपुट मिलेगा होटल जैसे एक्सपेंसेस का आपको इनपुट नहीं मिल पाएगा सो दैट बिकम्स अ कॉस्ट इन द ट्रांजेक्शन इस टाइप के लिए यू कैन वॉट यू कैन प्लान इज वहां पे कुछ पार्ट आप एक दूसरे इवेंट मैनेजर को आउटसोर्स कर दो He takes the credit of that hotel expenses and he bills it to you and you bill to the client. So, us transaction mein cost nahi ban raha wo. So, GST aane ke baad event management jo aapke hai saare aapas mein bahut lendan hona chahiye. Casual registration hoti hai ek. Agar hum log dusre state mein apna koi event kara rahe hain organize kara rahe hain event. Haan ji. To usme agar hum log wahan ka entertainment tax jama karana ho to uske liye kya procedure kaise kya karna hoga? एंटरटेनमेंट टैक्स आपने क्यों जमा कराना है सर्विस टैक्स ही मतलब जो है वहां का वो मांग रहे हैं जीएसटी मांग रहे हैं फर्स्ट ऑफ ऑल एंटरटेनमेंट टैक्स जीएसटी आने के बाद खत्म हो गया सिर्फ एंटरटेनमेंट टैक्स जहां पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एंटरटेनमेंट टैक्स लगा रही है वो कंटिन्यू कर रहा है तो जैसे अभी अगर आपने सुना होगा तमिलनाडु में सभी जो ये क्या कहते हैं सिनेमा हॉल्स बंद पड़े हैं वो स्ट्राइक पे है क्योंकि वहां पे क्या गया तमिलनाडु गवर्नमेंट ने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के थ्रू एंटरटेनमेंट टैक्स लगवा दिया वो चंडीगढ़ में भी लग गया तो वो एंटरटेनमेंट टैक्स रहेगा अदरवाइज आपका एंटरटेनमेंट टैक्स जो वैसे लगता था वो खत्म हो गया नहीं तो मुझे जैसे कि मैंने टिकटिंग करनी है टिकटिंग आपका अगर टिकटिंग करनी है आपको टिकट सेल करनी है देन यू हैव टू गो एंड गेट रजिस्टर्ड इन दैट स्टेट अगर आपने टिकट सेल करनी है तो आपने खुद सेल करनी है आप एजेंट की तरह नहीं काम कर रहे आप खुद टिकट सेल इट्स योर इवेंट और आप जाके टिकट सेल कर रहे हैं तब आपको उस स्टेट में जाके रजिस्टर्ड होना आई विल टेक एन एग्जांपल कोलकाता नाइट राइडर्स कहां पे रजिस्टर्ड है कोलकाता नहीं इट्स बॉम्बे ओनर्स उसके बॉम्बे है बट इवेंट कहां करते हैं कोलकाता में टिकट सेल करते हैं कोलकाता में दे हैव टू गेट रजिस्टर्ड इन कोलकाता बॉम्बे में रजिस्टर्ड होंगे बट कोलकाता में जाके रजिस्टर्ड होना पड़ेगा बिकॉज वहां जाके वो टिकट सेल कर रहे हैं नहीं तो ये कैजुअल लेना पड़ेगा या परमानेंट हम रजिस्ट्रेशन मर्जी आपकी वो दैट इज योर कॉल कैजुअल के लिए मुझे मतलब कितना क्या एडवांस टैक्स जमा कराना पड़ेगा हां उसके लिए वो स्कीम वगैरह है एडवांस टैक्स आपको जमा कराना एडवांस में टैक्स जमा कराना पड़ेगा वो 60 डेज के लिए आई थिंक 60 डेज के लिए रजिस्ट्रेशन होता है 90 डेज के लिए एडवांस टैक्स मुझे पहले एडवांस टैक्स आपको 3 दिन पहले एडवांस टैक्स जमा कराना पड़ेगा उसके बाद वो मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे क्या हां रजिस्ट्रेशन नंबर फिर देंगे आपको बट जनरली अगर आप टिकट सेल में जा रहे हैं तभी आप वहां जाकर रजिस्ट्रेशन कराइए अदरवाइज आपको कराने की जरूरत ही नहीं है टिकट सेल करनी है एंटरटेनमेंट हां क्योंकि उसके बगैर एनओसी मिलेगी नहीं वो देंगे नहीं कमीशन अगर आपने टिकट सेल करनी है तो आपको वहां जाकर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा उस स्टेट में सेल टैक्स या उसके जीएसटी के ऑफिस में वहां जाके जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराना अच्छा एक जीएसटी का जो रजिस्ट्रेशन कॉलम है उसमें जब हम लोग करते हैं तो एक रजिस्ट्रेशन जब हम लोग करते हैं तो उसमें कंपोजिट वाला आता है और एक आता है कैजुअल का ठीक है जब हम कैजुअल का ओपन नहीं होता कंपोजिट का तो ओपन हो जाता है ऐसा क्यों क्या वो मैंने कैजुअल करके नहीं देखा अभी तक तो मैं करके देख के फिर आपको बता पाऊंगा आप चाहे ऑफिस आ जाइए ट्राई कर लेंगे कैजुअल क्यों नहीं ओपन हो रहा कुछ चीजें हैं वैसे सिस्टम भी ना अभी उनका इन प्रोसेस है या सिस्टम बना तो दिया बट उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस चल रहे हैं कुछ ना कुछ फीचर्स डेली ऐड कर रहे हैं जैसे कॉम्पोजिशन स्कीम का जो बात थी वो 22 तारीख को शुरू हो जानी चाहिए थी बट वो शुरू कब हुई कल परसों हुई है अभी कल स्टार्ट हुई है कल परसों हाँ, तो तो वो शुरू होनी चाहिए थी 22 से लीगली 22 से शुरू हो जानी चाहिए थी बट वो शुरू अभी हुई है तो वो चीजें उनके सिस्टम इवॉल्व कर रहे हैं सो दिस थिंग विल टेक टाइम हाँ जी मोदी जी एक्सक्यूज मी मेरे दो क्वेश्चंस हैं जी मेरा ऑफिस है चंडीगढ़ में और मेरा जो प्रोडक्शन हाउस है गडाउन है वो है मोहाली में पंजाब में तो उस केस में जैसे परविंदर जी ने पूछा था कि हमारा सामान मूवेबल है
हमने इवेंट करने जाना है तो मैं बुकिंग यहाँ पे ले रहा हूँ और एग्जीक्यूशन मैं पंजाब से कर रहा हूँ, तो उस केस में क्या होगा? एग्जीक्यूशन पंजाब से थोड़ा मुझे और एक्सप्लेन करना पड़ेगा, प्रोडक्शन हाउस वहाँ पे उसको थोड़ा मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। गोडाउन गोडाउन में क्या रहेगा? गोडाउन में मेरा कौन सा मटेरियल, जैसे स्टेज माइक साउंड बॉक्स वगैरह, वो वहाँ से जा रहा है पर मेरा जो ऑफिस है वो चंडीगढ़ में। आपको दोनों सेट में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। ओके, एंड सेकंड व्हेयरएवर यू हैव योर ऑफिस और गोडाउन यू हैव टू टेक अ रजिस्ट्रेशन। ओके, अब इसमें ना प्लेस ऑफ बिजनेस की डेफिनेशन है, आप लॉ में देखेंगे तो उस प्लेस ऑफ बिजनेस के कंसेप्ट के कारण जहाँ जहाँ आपका प्लेस ऑफ बिजनेस है वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन लेनी पड़ेगी। बिकॉज इनका गोडाउन पंजाब में है और ये इनका ऑफिस चंडीगढ़ में है तो इनको रजिस्ट्रेशन लेनी पड़ेगी। बिलिंग तो यहाँ चंडीगढ़ से करेंगे, ये रिटर्न नहीं, रिटर्न दोनों स्टेट्स में करनी पड़ेगी। जब दो स्टेट्स में रजिस्ट्रेशन है दो स्टेट्स में रिटर्न भी होंगे। इट्स नॉट डबल टैक्स, इट्स नॉट डबल टैक्स, बट बिकॉज आप दो स्टेट्स में आप ऑपरेट कर रहे हैं, दो स्टेट्स में आपकी प्रेजेंस है, ऑपरेट नहीं प्रेजेंस, ऑपरेट तो आप ऑल इंडिया करते हैं, दो स्टेट्स में प्रेजेंस है इसलिए आपको दो स्टेट्स में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, या तो इसलिए बेटर है जीएसटी आने से तो आ गया, आप शिफ्ट कर लो सारा गोडाउन, या तो अपना या तो अपना ऑफिस मॉल ही ले जाओ, ऑफिस मॉल ही ले जाओ, वन थिंग यू हैव टू डू। ओके, वन थिंग मोर, अगर मैं कोई चीज आउटसोर्स, मान लो मैं दिल्ली से कर रहा हूँ, मुझे एलईडी स्क्रीन चाहिए तो मैंने दिल्ली से आउटसोर्स की, इवन मेरा चंडीगढ़ में ऑफिस मेरा चंडीगढ़ में तो है ही है, दिल्ली से आउटसोर्स की, हाँ मतलब वेंडर मेरा दिल्ली से आ रहा है, ठीक है, उस केस वो आईजीएसटी लगाएगा, उसका आपको क्रेडिट मिल जाएगा। थैंक यू। अच्छा एक बात और, जैसे मैं रजिस्टर्ड हूँ जीएसटी में, अगर कोई 20 लाख से नीचे वाली जो भी स्लैब बनाई थी, जैसे छोटे वेंडर्स नहीं रजिस्टर्ड है, अब वो मैं बिल करूंगा, वो कैसे होगा, उसका क्रेडिट कैसे? आपके वेंडर्स रजिस्टर्ड नहीं है। हाँ, कुछ एक बंदे ऐसे हैं जो रजिस्टर्ड, जिन्हें चार कंपनी खोलने की आदत है, मम्मी के नाम पे खोली, पापा के नाम पे खोली, वो आगे भी 80 लाख तो वैसे ही पूरे हो गए, 80 लाख तक जाना नहीं, बाकी कैश ले लिया है। नहीं नहीं, किसी का पर्सनल नाम नहीं लेना, हैप्पी का बिल्कुल नहीं लेना। अच्छा, वो प्रॉब्लम पता क्या, अब मेरे पास सर्विस टैक्स में भी क्या हो रहा था, मैंने सर्विस टैक्स नंबर लिया, अब मेरी बिलिंग जा रही है 30 लाख 40 लाख 50 लाख जो भी जा रही है। अच्छा। अब जो जिस वेंडर की उसने 10 लाख से नीचे वाले भी बहुत थे, उन्होंने 4 कंपनी खोली, 40 लाख हो गया, अब 20 लाख वाले में वो 80 लाख हो जाएगा, फिर उनका क्रेडिट कैसे बिलिंग करेंगे, उनका कैसे लेंगे? वो तो आपको टैक्स लगा के नहीं देंगे। हाँ, वो टैक्स लगा के नहीं देंगे ना, वो तो अंडरस्टूड है, वो लगा के नहीं देंगे, तो उसका फिर उसमें रिवर्स, उसका हमें तो नहीं जमा कराना पड़ जाएगा, उसको आपको जमा तो कराना पड़ेगा। अच्छा, बट उसका आपको क्रेडिट भी मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा ना, इनपुट मिल जाएगा, ठीक है, तो जमा कराना पड़ेगा। एक तो चीज है अपना कंप्लायंस कम रखने के लिए, आप जितना पॉसिबल हो रजिस्टर्ड पर्सन से डील करिए जीएसटी में। मैं आपको बता देता हूँ, विद इन द लास्ट 1 वीक जब से जीएसटी लॉन्च हुआ है, अप्रोक्सीमेटली इंडिया में 4 लाख लोग रजिस्टर करा चुके हैं, एंड दिस फिगर अगले एक साल में मेरा एटलीस्ट अनुमान है कि 80 लाख पहुंच जाएगा। आज के डेट में 80 लाख लोग एक्साइज वैट और सर्विस टैक्स में रजिस्टर्ड थे, इतने लोग और जीएसटी में रजिस्टर्ड हो जाएंगे। भाई मैं 7 साल 8 साल से रजिस्टर्ड हूँ, अभी भी वो 7 साल पहले से रजिस्टर्ड नहीं है, वो भी जीएसटी कर रहा हूँ 10,000 के ऊपर 11,500, वो 10,000 का 9,500 कर रहा है, चलो जी छोड़ो टैक्स क्या देना है, जीएसटी आने से बहुत ही कर रहा हूँ, तो 20 लाख कर दिया और 80 लाख हो जाएगा, 4 कंपनी वो सारी वो बोला दिक्कत रहेगी, वो उससे कॉर्पोरेट डील नहीं करेंगे जनरली, जो ऐसा बंदा नहीं कॉर्पोरेट तो नहीं डील करेंगे, बट छोटे वेंडर्स जिनको बिल करना है वो नहीं करेंगे, वो दिक्कत है। ठीक है, हाँ जी आप सर। हाय, आई हैव माय कंपनी रजिस्टर्ड इन चंडीगढ़, सो व्हाट इफ आई परचेज एनी गुड्स और यू नो एसेट्स और मशीनरी फ्रॉम एनी अदर स्टेट और मे बी आउट फ्रॉम आउटसाइड इंडिया ऑल्सो, सो कैन आई उसका बेनिफिट मैं क्लेम कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं, किसी भी गुड्स का, जनरली सभी गुड्स का। ओके, एग्जांपल दे देंगे तो मैं उसमें कुछ बता दूंगा किसका नहीं मिलेगा। जस्ट यस्टरडे आई परचेज सम गुड्स, उसका कैटेगरी है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस, गुड का नाम वो तो कैटेगरी छोड़ दो, इलेक्ट्रिक वायर्स,
electrical wires. Yeah, electrical wires. Wires for the purpose of wires for the event management. Yeah, event management only. Yes. मिलेगा क्रेडिट, कोई दिक्कत नहीं मिलेगा. क्रेडिट लेने के लिए एक चीज़ आप बहुत ध्यान रखिए सारे लोग, जब भी आप किसी खर्चा करने जा रहे हैं अपने वेंडर को जाके अपना जीएसटी नंबर दीजिए. अगर आपके वेंडर के पास आपका जीएसटी नंबर नहीं है, वो आपको प्रॉपर जीएसटी वाला इनवॉइस भी नहीं देगा और आपको क्रेडिट इनवॉइस के बेसिस पे नहीं मिलेगा. बहुत लोग क्या करते थे जीएसटी से पहले सर्विस टैक्स में सर्विस टैक्स इनवॉइस इकट्ठे कर लेते थे क्रेडिट लेने के लिए. बहुत लोग करते थे, ठीक है, सर्विस टैक्स के इनवॉइस इकट्ठे कर लेते थे क्रेडिट लेने के लिए और उसके बेसिस पे क्रेडिट लेके चढ़ा देते थे. कल को जब सर्विस टैक्स अथॉरिटी आती थी हम कहते थे भी हमारे पास तो प्रॉपर इनवॉइस है, जिसने नहीं जमा कराया उसको पकड़ो, हम तो प्रॉपर इनवॉइस के बेसिस पे क्रेडिट ले लिए. जीएसटी में ये सिस्टम नहीं चलेगा. जीएसटी सिस्टम में जब तक आपके वेंडर ने ऑनलाइन आपको सर्विस नहीं दिखाई या गुड सेल नहीं दिखाई आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा. वेंडर मैनेजमेंट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट अगर योर वेंडर्स आर रजिस्टर्ड. नहीं, जहाँ पे वो नंबर नहीं है वहां तो रिवर्स चार्ज हो ही गया. सबकी ना अभी इमीडिएटली तो नहीं, बट सिक्स मंथ डाउन द लाइन सबकी जीएसटी रेटिंग बन जाएगी. जैसे सिबिल रेटिंग होती है ना कि लोन लेना चाहिए नहीं, तो सबकी जीएसटी रेटिंग बन जाएगी. एक तो जो वेंडर नहीं जमा कराएगा टैक्स, जो वेंडर जमा नहीं कराएगा उसके बाद से उसके साथ कोई बिजनेस नहीं करेगा. जब पता होगा वो टैक्स ही नहीं जमा कराया, क्रेडिट ही नहीं दे रहा, तो उसे उसके साथ कोई बिजनेस नहीं करेगा, उसकी जीएसटी रेटिंग भी डाउन हो जाएगी. आउट ऑफ 10 जो रेटिंग बनेगी वो और डाउन हो जाएगी. तो रेटिंग डाउन हो जाएगी, जब भी आप किसी वेंडर से बिजनेस करने जाओगे उसको देखोगे ऑनलाइन इसकी जीएसटी रेटिंग क्या है. अगर आपकी जीएसटी रेटिंग ही नहीं अच्छी है तो वही हमेशा लगेगा ये तो टैक्स ही नहीं जमा कराएगा, तो उसे कोई बिजनेस ही नहीं करेगा. इवन इफ योर रेटिंग, इफ यू आर डायरेक्टली डीलिंग विद अ कॉर्पोरेट कंपनी, कंपनीज भी आपसे डील नहीं करना चाहिए अगर आपकी रेटिंग डाउन है. You have to pay under reverse charge then take a credit. तो आपने tax pay किया और आपने फिर credit ले लिया. अच्छी बातें जो है ना ये बार बार नहीं बोली जाती. अच्छा ये सर ये question दोबारा पूछो, this is very important for all of us. Labor हो गई, daily wages की होगी, आप उसी की बात कर रहे थे. हाँ, मिक्की माउस के लिए एक बंदा पकड़ लिया और से मिक्की माउस का. Exactly. ठीक है ना, होता है ये. ठीक है, तो उसको पेमेंट किया. ठीक है, पेमेंट जब किया हमने उसके लिए एक पेमेंट वाउचर बनाना है. जब भी हम एक अनरजिस्टर्ड पर्सन को पेमेंट कर रहे हैं उस टाइम पेमेंट वाउचर बनाना है. ठीक है, अगर वो 5,000 से कम है तब आ रहा हूँ. ठीक है, पहले सिंपल वाला फंडा समझ लिया, फिर उस 5,000 की कॉम्प्लिकेशन में जाएंगे. जब आपके बिजनेस या आपके पीएनएल में जितने भी खर्चे डल रहे हैं या अगर रजिस्टर्ड से है तो आपको जीएसटी लग के आया होगा और मोस्ट केसेस में आपने क्रेडिट ले लिया होगा. अगर अनरजिस्टर्ड से है तो उस पर जीएसटी आपको पे करना है और जनरली आपको क्रेडिट भी मिल जाएगा. जनरली बोल रहा हूँ मैं, हमेशा नहीं बोल रहा. क्या ये हर एक खर्चे के लिए होगा? हर एक खर्चे के लिए. कहाँ से बोले? अच्छा, हर एक खर्चे के लिए. ये जनरली थोड़ा डिफाइन कर दोगे? हाँ, ये जनरली को थोड़ा सा डिफाइन कर दोगे. तो जैसे ये इन एलिजिबल क्रेडिट्स है, अगर इस टाइप का खर्चा किया अनरजिस्टर्ड को उस पर आपको जीएसटी तो पे करना पड़ेगा रिवर्स चार्ज में, बट आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा. पर्सनल कंजम्पशन, हाँ, इसमें जैसे फिक्स एसेट वगैरह हम ले लेते हैं या स्टेशनरी वगैरह है, क्रेडिट मिलेगा फिक्स एसेट स्टेशनरी पे. नेगेटिव लिस्ट में बेसिकली क्या चीजें हैं? एक तो हम जो अपने बिजनेस के नाम पे गाड़ी खरीदते हैं, बिजनेस के नाम पे गाड़ी खरीदते हैं, उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा. गाड़ी मतलब पैसेंजर व्हीकल. ठीक है, अगर हम ऑफिस की कंस्ट्रक्शन कराते हैं उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा. देन आप कहते हैं कि शाम को मैं ऑफिस में एक स्टाफ हेल्पर का खर्चा डालने के लिए शाम को होटल में वाइफ के साथ डिनर पे चला जाता हूँ, और डिनर पे गया और मैंने होटल वाले को कहा ये लो मेरा जीएसटी नंबर, इसके नाम पे बिल बना देना. या दैट क्रेडिट इज नॉट अलाउड. सो इवन इफ दैट इज इन put in the staff welfare, exactly. हाँ जी,
What about ki if I am taking a client out for dinner or something or nahin mila ga, credit nahin mila ga. Yaar ye kya baat hai yaar ab maine law nahi banaya na yaar mera maine law nahi banaya mera to business khatam ho gaya aapko abhi milta tha credit abhi milta tha abhi milta tha nahin milta tha ek question tha ki hamara income tax mein mana nahi kar raha main income tax hai hamare experts koi baat nahi income tax milega जितने भी आपके प्रॉफिट एंड लॉस में या अदरवाइज जितने भी खर्चे हैं उन सब केसेस में आपको रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करना है. रिवर्स चार्ज क्या हुआ? रिवर्स चार्ज आपको क्लियर है? क्लियर है? रिवर्स चार्ज क्या हुआ? मैंने इनको सर्विसेज दी, मैंने इनको सर्विसेज दी, ठीक है, मैं इनसे जीएसटी कलेक्ट करूंगा और जीएसटी कलेक्ट करके गवर्नमेंट को जमा करा दूंगा. आई एम द प्रोवाइडर, ही इज द रिसिपेंट. मैंने इनको सर्विसेज दी, इनसे पैसे कलेक्ट किए, जीएसटी कलेक्ट किया, गवर्नमेंट को जमा करा दिया. रिवर्स चार्ज क्या है? आई एम द प्रोवाइडर, ही इज द रिसिपेंट, आई एम नॉट चार्जिंग जीएसटी. वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को जमा करा रहे हैं. मैंने उनसे 100 रुपये चार्ज किए, जो उस पर 18 रुपये उन्होंने गवर्नमेंट को डायरेक्टली जमा करा दिए. अभी क्या कर रहे थे, नॉर्मल सिनेरियो में क्या होता है, 18 रुपये मुझे देते हैं, फिर मैं गवर्नमेंट को जमा कराता हूँ. रिवर्स चार्ज में डायरेक्टली वो गवर्नमेंट को जमा करा है. ये रिवर्स चार्ज है. तो जहां पे भी आप एज रिसिपेंट, आपके रिवर्स चार्ज की लाइबिलिटी आ रही है, आपको एज रिसिपेंट गवर्नमेंट को टैक्स जमा कराना है. और आपको जनरली क्रेडिट मिलेगा, जनरली आपको क्रेडिट मिलेगा. सर वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, टाइम लिमिट क्या रहेगी इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने क्लेम करने के? इनपुट टैक्स पे आते हैं ठीक है. अब गवर्नमेंट ने, बिकॉज एक बिजनेस में चाय का भी खर्चा होता है, चाय का खर्चा होता है, वो तो चाय वाला तो रजिस्टर्ड नहीं होता, तो उस केस में क्या होगा, तो गवर्नमेंट ने एक लिमिट दे दी 5,000 पर डे का एक्सपेंडिचर तक आपको अगर अनरजिस्टर्ड से हो रहा है तो उस पर रिवर्स चार्ज पे करने की जरूरत नहीं है. दिस इज 5,000 टू 30 कितना हुआ, 1.5 लाख इंटू 12 18,25,000. ये ऐसी लिमिट नहीं है, दिस इज 5,000 पर डे. एक दिन 4,000 है तो आपको एग्जम्पशन मिलेगी, अगले दिन 6,000 है तो 6,000 पूरे पे टैक्स लगेगा. रिवर्स चार्ज क्रेडिट मिलेगा पर वो टैक्स लगेगा. रिवर्स चार्ज के केसेस में जनरली हमारा सप्लायर हमें इनवॉइस नहीं देगा, जैसे जो भी लेबर वगैरह है वो हमें इनवॉइस नहीं देगा, तो उस केस में हमें एक सेल्फ इनवॉइस बनाना है, खुद के ऊपर एक इनवॉइस क्रिएट करना है, और मंथली के लिए पूरा एक कंसोलिडेट एक इनवॉइस भी क्रिएट कर सकते हैं. दैट्स अलाउड. आपको ये नहीं है हर के लिए आपको इनवॉइस बनाना है, मंथली के लिए सिंगल इनवॉइस बना सकते हैं. पेमेंट वाउचर हर केस में कटेगा, पेमेंट वाउचर हर पेमेंट के लिए हमें पेमेंट वाउचर बनाना पड़ेगा. पेमेंट वाउचर बेसिकली गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू ट्रैक ऑल दीज थिंग्स. तो पेमेंट वाउचर में उन्होंने कहा कि एक जगह रिलैक्सेशन दे देते हैं, दूसरी जगह पेमेंट वाउचर में तो हम रखेंगे. सर ये हमारा जैसे एक इवेंट मैनेजमेंट के साथ में टूर एंड ट्रैवल और होटल बुकिंग का एजेंट के तौर के ऊपर भी काम है. पहले होता था कि इसके ऊपर हमें कुछ डिडक्शन मिलती थी कि हमें 10% 15% का 10% पे करना, अबेटमेंट थी पहले. हाँ, तो अभी इस जीएसटी में क्या होगा उसका? टूर ऑपरेटर में जनरली 5% टैक्स रेट है विदाउट आईटीसी. सर हम उसके डबल बिलिंग करेंगे सर, और हाँ जी होटल डबल बिलिंग करेंगे. इवेंट मैनेजमेंट के लिए और अपना सा होटल बिलिंग है वो अलग करेंगे. नहीं नहीं जरूरी नहीं, अगर हमारा डिपेंड करता है आपका कॉन्ट्रैक्ट क्या है. आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है उस पर बहुत चीजें डिपेंड करती है, हाउ यू आर मेकिंग योर कॉन्ट्रैक्ट. अगर उसे इवेंट मैनेजमेंट का कॉन्ट्रैक्ट बना रहे हैं तो इवेंट मैनेजमेंट के साथ हिसाब से टैक्सेशन होगा. अगर आपने स्प्लिट करके होटल का अलग कॉन्ट्रैक्ट बना दिया, उसे स्ट्रक्चर अलग बना दिया, ट्रैवलिंग अलग बना दिया, खर्चे पाने का अलग बना दिया, आपने चार्जेस कमीशन अलग बना दिए, तो उसके टैक्सेशन अलग होगा. जैसे हम सर्विस टैक्स में ऑल डिपेंड्स से एज अ टूर ऑपरेटर जहां होटल बुकिंग एजेंट के तौर पे, तो सेम हमने यहां पे भी एसएससी कोड उठाए, तो अब उसके लिए हमें जो मतलब हम अपने क्लाइंट को बिल दे रहे हैं सिर्फ होटल बुकिंग का, उसके लिए हम मतलब कैसे चार्ज करेंगे? आप अगर क्लाइंट को सिर्फ होटल बुकिंग का बिल दे रहे हैं तो उस केसेस में होटल कहाँ का है? आउट ऑफ स्टेशन का, जैसे लॉजी हो गया बाहर का जिम का, सिर्फ होटल बिल का है तो आपने उसमें सिर्फ आपको जो कमीशन है उस पर जीएसटी पे करना है.
अगर आपने होटल का क्रेडिट लेना तो स्टेट में जाके रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। लेकिन सर ये भी होता है कि बेसिक अमाउंट हम उतना तो चार्ज करेंगे नहीं जितना होटल हमसे कर रहा है। होटल हमसे 1,00,000 ले रहा है तो हम क्लाइंट से 1,20,000 भी ले सकते हैं। तो आप 20,000 उसे बताओगे ना कि 20,000 मेरा कमीशन है तो बिजनेस बंद हो जाएंगे सर, फिर आपको वहां जाके रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। सर एक और चीज पूछनी, जैसे एक सिंगल बिल है, मैं एक कॉर्पोरेट के वेंडर हूँ, कॉर्पोरेट मुझे बोलता है कि इवन में ये सारी चीज करो जैसे साउंड स्टेज फैब्रिकेशन एंड ऑल, और साथ में मुझे होटल के लिए भी बोल रहा है कि होटल को एक बुक करो, मैं 5-star होटल बुक कर रहा हूँ, डलहौजी जाके या कहीं पर भी जाके बुक कर रहा हूँ, या इंटरस्टेट में कर रहा हूँ, चंडीगढ़ कर रहा हूँ, ट्राई सिटी में कहीं कर रहा हूँ, तो मैं बिलिंग कैसे करूँगा उसे? क्योंकि होटल जो भी हम बुक करेंगे क्लाइंट के लिए ऑब्वियसली 5,000 से ऊपर वाला रूम होगा जैसे कि मेंशन था, तो उसमें मैं बिलिंग दो करूँगा या एक ही बिलिंग अंडर 18% के अंदर ही होगा? वो प्रेफरेबल है, वही मैंने आपको कहा एक ही बिल करिए एज इवेंट मैनेजमेंट सर्विस। तो वहाँ से गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आएगा कि 5,000 की जो स्लैब है आप 18% उसको पे कर रहे हो? नहीं नहीं, इतना मत सोचिए, इतना मतलब इतना कॉम्प्लेक्स से चीज़ों को मत करिए। बेसिकली अपना कॉन्ट्रैक्ट क्लियर कर रखिए कि वो इवेंट मैनेजमेंट है। देखो जो हम मेंशन करना पड़ेगा ना, नाम जो हम बिलिंग करेंगे हमें होटल का नाम तो मेंशन करना पड़ेगा कि होटल के अंदर। दैट इज ओके, आप जो काम किया वो तो मेंशन करोगे, बट बेसिकली यू आर सेलिंग अ पैकेज ऑफ इवेंट मैनेजमेंट व्हिच इंक्लूड्स होटल स्टे, व्हिच इंक्लूड्स मैनेजमेंट। जब हमने मेल्स वगैरह करें तो कॉन्ट्रैक्ट जो सा वो इवेंट मैनेजमेंट के अंडर, इवेंट मैनेजमेंट का कॉन्ट्रैक्ट होगा। ओके थैंक यू। हाय मदन जी, एक्चुअली ये हमारा ना प्रोडक्शन का काम है, स्टेज सेटअप है वो। हाँ, तो उसमें क्या है कि अकाउंट से जब भी पैसे वगैरह आया जो भी हमारे कैश में निकल रहा ज्यादा, क्योंकि लेबर है 20-25 बंदे हैं, रोज का किसी खर्चा खुर्चा दिए ये वो करके, अगर सोचो 2,00,000 रुपये अभी महीने में कैश का निकल गया तो मेरे को 2,00,000 के ऊपर GST दे के जमा कराना पड़ेगा कि 2,00,000 क्या किसमें लूंगा? जमा कराना पड़ेगा आपको अगले महीने, 2,00,000 के ऊपर मिल जाएगा, 36,000 रुपये देना पड़ेगा मेरे को। हाँ, क्रेडिट मिल जाएगा, नहीं तो अकाउंट में पैसे डालना सबको डायरेक्ट जो भी हमने, अगर वो रजिस्टर्ड है तो वो कैश और GST को कैश और बैंक से फर्क नहीं पड़ता, वो इनकम टैक्स का फर्क पड़ता है। जैसे अगर लेबर है उसके अकाउंट में पैसा डाल दो उसका तो नहीं भरना पड़ेगा? दोनों का फर्क, सी जीएसटी को कैश और बैंक से फर्क नहीं पड़ता, इनकम टैक्स का फर्क पड़ता है, वही मैं कह रहा हूँ। जीएसटी में चाहे कैश पेमेंट करो, चाहे बैंक से पेमेंट करो, चाहे पेटीएम से करो, 10,00,000 भी कैश निकाल लिया पूरे साल का उसके ऊपर देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा। सर जैसे अभी इससे पहले क्या होता था कि मैं जैसे मेरा प्रोडक्शन का काम है, किसी का साउंड का काम है, हम दोनों आपस में काम करते थे, एक दूसरे को बिल काट के जितनी अमाउंट बनती थी बॉर्डर कर लेते थे। अब ऐसे बिल काटते थे उस पर सर्विस टैक्स लगाते थे, सर्विस टैक्स लगाते थे, वैसे GST लगाना है तो नहीं जमा कराना पड़ेगा, वैसे नहीं कुछ होगा, क्रेडिट मिल जाएगा ना साथ साथ, पेमेंट ट्रांजैक्शन ही होती थी। हाँ ठीक है, तो जैसे अभी सर्विस टैक्स में करते हैं GST में करोगे, बस GST लगाना है आपने। मोदी जी कैमरा बंद कर सकते हैं हम 2 मिनट के लिए? नहीं नहीं, मैं थोड़ी रास्ता है ना बताओ, क्योंकि ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। बिकॉज आपने एक चीज बताओ, आपने बार्टर ट्रांजैक्शन की, ठीक है, उसको भेजे कितने कितने अमाउंट का? 5,00,000 का मुझे महीने का बिल भेज दिया, 5,00,000 उसने मेरे को भेज दिया, 5 का मैंने भेज दिया, ठीक है। आपने GST पे किया, उसने आपको GST पे किया, साथ साथ वो क्रेडिट मिल गया, दिक्कत क्या? आपको प्रैक्टिकली को जमा कराना है, उसके पास नहीं पैसे, मेरे पास नहीं है। इनका मतलब है उसने नहीं जमा कराया, मैंने जमा करा दिया, नहीं वो तो भी नहीं करना पड़ेगा आपको, साथ से सबमिट भी तो मिल, इनपुट भी तो मिल जाएगा, तो प्रैक्टिकली आपको कैश में थोड़ा पे करना पड़ेगा, ट्रांजैक्शन करवानी पड़ेगी। अब काम लेते हैं किसी को, कमीशन वगैरह रहता हमारा, वो क्या हमारा बनाएगा? अगर कोई क्लाइंट कंसोलिडेट बिल नहीं चाहता, वो डिटेल बिल मांग रहा है मेरे से, हर चीज मतलब बिल में अलग अलग लगा के, तो उस केस में क्या करूंगा? 28% आप ऊपर लिखो ना, इवेंट मैनेजमेंट सर्विस कंसिस्टिंग ऑफ दीज ऑल थिंग्स, वैल्यू मत दो सबकी, वो मांगता है क्लाइंट, मांगता है वैल्यू वो अलग है, वो अलग से अरेंजमेंट बना दो, मेन इनवॉइस में मत डालो। सर टाइम लिमिट क्या है? दीज आर टैक्स प्लानिंग थिंग्स व्हिच आई एम टेलिंग यू, एंड दिस इज व्हाट बाकी जगह भी मैंने सुना है और करा है, देखा है, ठीक है, बट ऐसा नहीं है कि दीज विल ऑलवेज बी एक्सेप्टेड बाय अथॉरिटीज, दे विल ऑलवेज ट्राई टू इंटरवीन थिंग्स। जीएसटी में ये टैक्स रेट अलग अलग कारण, सर्विस टैक्स में क्या था 15% है, सिंपल सा, जीएसटी में अलग अलग टैक्स रेट होने के कारण, मैं आपको ये नहीं कह रहा
पहली बात तो स्टेट जो अथॉरिटीज है, आप में से कुछ लोग अनफॉर्चुनेटली स्टेट टैक्स अथॉरिटीज के पास चले जाएंगे। अभी तो हमारे लिए कौन होता है, सेंट्रल टैक्स अथॉरिटीज, विच आर बेसिकली एक्साइज सर्विस टैक्स अथॉरिटीज। दे हैड सम नॉलेज अबाउट सर्विसेज, सर्विसेज की टैक्सेशन कैसे होती है। कुछ लोग अनफॉर्चुनेटली अब स्टेट अथॉरिटी के पास चले जाएंगे। स्टेट अथॉरिटीज के लिए सर्विसेज के ऊपर टैक्सेशन नई चीज़ है, एंड दे विल क्रिएट अ रुकस, शुरू में प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे। मैं मना नहीं कर रहा, वो दे मे क्रिएट। हाँ सर, व्हाट इज द टाइम लिमिट फॉर अवेलिंग इनपुट क्रेडिट? अगर हम एसेट्स परचेज कर रहे हैं सपोज 25 लाख में भी, इवन अ करोड़, तो उसकी क्या टाइम लिमिट रहेगी? मुझे अगले दे सकते हो, जैसे आपने रिसीव किया, बिल भी रिसीव किया, गुड्स भी रिसीव किया, क्रेडिट ले लो। नहीं, हम इतनी जल्दी तो, हमें तो टाइम चाहिए ना यूटिलाइज करने का, टाइम चाहिए। अवेल तो कर ही लिया आपने, यूटिलाइज करने की कोई लिमिट नहीं है, चाहे 10 साल 50 साल जब तक जीएसटी है तब तक चलेगा। नहीं हम सपोज कीजिए, अगर आज मैं 1 करोड़ का माल परचेज करता हूँ, हाँ जी, उस पर मैं 28 लाख रुपया पे करके आता हूँ, ठीक है, टैक्स, ठीक है, मैं कलेक्ट करता हूँ मंथली टैक्स कस्टमर से सपोज कीजिए 50,000 रुपया, ठीक है, 50,000 इंटू 1 ईयर 6 लाख, ठीक, क्या उसकी लिमिट है कुछ? आपको 4.25 साल तक टैक्स पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आउटपुट 28 लाख यूज होता रहेगा ना, आ जाएगा 4.25-4.5 साल तक। सेकंड वन, मैंने आपसे क्वेश्चन किया था ट्रांसपोर्ट व्हीकल, हाँ, ट्रांसपोर्ट व्हीकल हैर नॉट हैर, ट्रांसपोर्ट व्हीकल नॉट इन हैर, हैरिंग का नहीं, परचेज करता हूँ कंपनी के नाम, गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए, या दैट्स अलाउड जीएसटी में, हाँ जीएसटी बेनिफिट मिलेगा। थैंक यू सो मच। ऑडी का नहीं मिलेगा, ठीक है सर, कार वाले। अच्छा अच्छा सुनो, एक बात बड़ी इम्पोर्टेंट है वो। अच्छा, अब मैंने किसी को बिल कर दिया, वो आगे झंडे मुझे पेमेंट ही नहीं की, टैक्स से उल्टा चला गया। नहीं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, वेरी क्वेश्चन, वेरी क्वेश्चन। इसके दो इलाज है, हाँ, दो इलाज है, और ये शांति लाभिक, चेक बाउंस की सजा है रहने दो तुम, सारी इंडिया आज राज वो लाग के इस बंदा जीएसटी नहीं आंदा, जिन जिन को पैसे नहीं मिलते सबने तालियां बजाई अभी। मैं बताता हूँ क्या है, अब बिल कर दिया किसी को, अब उसने पेमेंट ही नहीं आई, हमने टैक्स भी जमा करा दिया, तो उस केस में अभी क्या करते थे? अभी तक तो गालियां देते थे फोन पर, के नंबर कल को भी वही करना है सर। इसमें एक पॉइंट ये है मोदी जी, जो ये पूछ रहे हैं कि हमारी, जैसे हमारे ऊपर अभी है कि हमें हर महीने की 20 तारीख को टैक्स जमा कराना है, क्या जो हम जिनके साथ हम लोग काम कर रहे हैं, जो क्लाइंट्स हैं, क्या उनके ऊपर भी कोई ऐसा प्रेशर है कि उनको भी एक जो ट्रांजैक्शन है उसको खत्म करना है, पेमेंट्स करके रब मतलब वो जो चीज है उसको खत्म करना है, क्या उनके ऊपर भी ऐसा कोई प्रेशर है? और मतलब क्या जितने उनका पूछने का मतलब ये सर, सर यही आ रहा है मेरे ख्याल से, ही इज हाफ एटलीस्ट ऑलमोस्ट 70-80% एजुकेटेड ऑन जीएसटी। आप यही आ गया, तालियां तालियां। अच्छा सर, ऑन अ सीरियस नोट, जो आपसे पूछा है उसको बताइए सर आप। सी उनके ऊपर कस्टमर आपका जब आप इनवॉइस रेस करें कस्टमर को, हाँ जी, इमीडिएटली ऑन द रिसीट ऑफ इनवॉइस ही कैन टेक इनपुट टैक्स क्रेडिट। सर कस्टमर की टेंशन नहीं है, वेंडर की टेंशन है, क्लाइंट की बात कर रहे हैं। ओके, क्लाइंट की बात कर रहे हैं ना, तो क्लाइंट ने आपने 1 लाख का बिल रेस किया, 18,000 जीएसटी लगाया, क्लाइंट 18,000 का क्रेडिट ले लेगा, बट इफ ही डज नॉट पे दैट 1,18,000 टू यू विद इन 6 मंथ्स 180 डेज, तो उसे वो 18,000 का क्रेडिट रिवर्स करना पड़ेगा अलॉन्ग विद इंटरेस्ट। अगर वो क्रेडिट ही नहीं लेता फिर बात अलग ही बात है, अगर क्रेडिट ही नहीं लेता तो बात ही खत्म है बात। हाँ इंटरेस्ट दे दिया, ठीक है जी, तो लाख रुपया तो उसको बच गया ना, लाख रुपया तो फिर भी बचा ही बचा, वो बचा ही बचा, वो अभी भी बचा, कल को ही बचेगा, कोई आपको बैड डेट कर लेगा तो ये बचेगा, उसके लिए जीएसटी में कुछ कोई प्रावधान, जीएसटी टैक्स लॉ है, मतलब वो नहीं है, ऐसा प्रावधान नहीं किया कि अगर किसी ने आपने वो कर रहे हैं
जीएसटी टैक्स लॉ है मावी जी भी लग रहा प्रोडक्ट लॉन्च हुआ कोई नहीं ते अच्छा विक्रम अच्छा इसी के साथ हैप्पी ने घोषित कर दिया कि वो आईडीएससी नंबर ले रहा है हैप्पी के लिए अभी सर जो पिछले क्वार्टर की बिलिंग पड़ी है अपने पास जीएसटी से पहले की कुछ पेमेंटें यहाँ नहीं आई अभी तक हाँ ठीक है हम सोचो 10-12 लाख रुपया पेमेंट अभी आएगी तो वो यूज करेंगे उस पर भी लगेगा जीएसटी आपने जब इन्वॉइस किया उस पर जीएसटी लगा दिया नहीं सर्विस टैक्स लगा दिया हाँ उनको जमा करा दिया हाँ जी बस ठीक है जब पेमेंट आएगा तो क्या करेंगे उसको कुछ घुमाने कैश में घुमाने निकालो उसमें बताना पड़ेगा कैश में एक जाली बंदा सर कैश में निकलवाऊंगा तब भी जीएसटी देना पड़ेगा तो आप कैश में जब निकलाओगे तो कोई खर्चा डालोगे किसी खर्चे के लिए डालोगे ना किसी खर्चे के लिए वो तो डालूंगा खर्चे में बट जीएसटी के साथ देना भी पड़ेगा वो मेरा उसमें मतलब खत्म हो गया 18% क्रेडिट मिल जाएगा आगे वो तो आएगा तो बिजनेस आप बंद तो नहीं कर रहे नहीं नहीं तो आएगा भी मिल जाएगा आएगा भी बाद में ये सर बिजनेस बंद नहीं करेगा ऑफिस वाली शिफ्ट करेगा आप हाँ जी स्टे चंडीगढ़ ही छोड़ देनी आज सर ये पूरी चेन के अंदर अगर कोई वेंडर अगर डिपॉजिट नहीं करा रहा जिसका क्रेडिट मेरे को नहीं मिल रहा एंड ही इज नॉट एबल द वेंडर इज नॉट एबल टू डिपॉजिट दैट सिमिलर मंथ जिस दिन मैं अपनी रिटर्न भरता हूँ तो मैं उसको शिफ्ट कर सकता हूँ अगले महीने में हाँ हाँ जब वो जमा कराएगा तब आपको क्रेडिट मिल जाएगा तो मतलब अगर उसे जमा नहीं कराया तो खत्म है वो आपको पता नहीं लगेगा पहले शुरू में तो आपको आपने जो क्रेडिट लेना 15 तारीख तक वेंडर ने टैक्स जमा कराना 20 तारीख तक 15 को आपको क्या पता उसने टैक्स जमा कराना नहीं कराना नेक्स्ट मंथ ही पता लगेगा आपको हाँ जी वॉट इफ आई एम डूइंग वन इट इज अ मल्टी सिटी इवेंट One client, one bill. Client is registered? Client is registered, say in Chandigarh. Or नहीं, GST में registered है बस, कहीं भी हाँ, India. Client is registered. हाँ. और वो multi-city है. कोई बात नहीं. So वो पंजाब में कुछ अलग है, तो मेरे को उस केस में कहाँ का GST number लेना पड़ेगा? कहीं का नहीं लेना, आपको चंडीगढ़ में billing करनी है client. If the client is from Delhi. कहीं भी billing. अगर मैं अलग-अलग जगह से vendors use करता हूँ तो भी? Generally कोई फर्क नहीं पड़ेगा. उसका ITC मिलेगा? See, vendors generally, कौन से vendors होंगे? Let's take examples. Light and sound, stage. Light and sound, everyone will be giving you IGST billing. Let's say you are in Chandigarh, event is in Mohali, which is in Punjab. ठीक है? Client India में किसी भी कोने में मेरे को फर्क नहीं पड़ता. जब client को आपने billing करनी है, उसको GST लगाना है. Chandigarh में तो CGST, SGST, बाहर है तो IGST. उसको credit मिलेगा उसका. ठीक है? Now your vendors, let's say you are doing an event in Mohali. ठीक है? Vendors क्या कहेंगे? Sound and light. लाइट एंड साउंड जो भी है ठीक है ही कैन बिल यू आईजीएसटी एंड यू विल गेट अ क्रेडिट इन चंडीगढ़ ठीक है वो आपको आईजीएसटी बिलिंग करेगा चंडीगढ़ के एड्रेस पे आपको उसका क्रेडिट मिल जाएगा द वेन्यू द लोकेशन ऑफ द इवेंट डजंट मैटर नॉट ऑलवेज इट डजंट मैटर ऑलवेज और कौन से खर्चे की बात करें हम हाँ जी आगे उसका क्रेडिट कैसे मिलता रहेगा सपोज अभी मैंने मतलब 5 लाख रूपए करके आ गया जीएसटी साउंड का हाँ हाँ कुछ भी कह लीजिए ठीक है ना क्योंकि हम तो बाई करते हैं और आगे जीएसटी में सबसे अच्छा फायदा यही है कि अभी आपको गुड्स का क्रेडिट हाँ, नहीं मिलता था अभी पर जीएसटी में आपको गुड्स का भी क्रेडिट मिलेगा उस पर देखो जीएसटी लगेगा कल को अच्छा जीएसटी एसजीएसटी जीएसटी व्हाटएवर उस पर जीएसटी लगेगा ठीक है और उसका आपको क्रेडिट मिलेगा ओके मतलब वो अगर 5 लाख का मेरा 2 लाख मिलता है तो 3 महीने में बताएं आपको 3-4 चीजें इंश्योर करनी है जो उन्होंने स्लाइड्स में इंश्योर क्या करनी है आपको अपना जीएसटी नंबर देना उसे ठीक है राइट वेंडर पक्के में होना चाहिए पक्के वाला काम हां वो पक्के वाले काम से ठीक है ही शुड पे द टैक्स अगर वो टैक्स नहीं पे करेगा आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा ठीक है आप यू शुड रिसीव द गुड्स एंड सर्विसेज वो सब कुछ तो आप तीसरी जो इम्पोर्टेंट चीज है आपको भी अपना टैक्स टाइमली फाइल करना है
अगर अगर मैं पे करके आ जाता, सपोज मैंने दिल्ली से सामान लिया, एग्जांपल मैंने आउट ऑफ लिया, चंडीगढ़ से लिया, मैंने टैक्स उसको देके, उसने आगे नहीं पे किया इनके, फिर वही वही कह रहा ना आपका वेंडर से उसने क्या मतलब उसके कोई केस डालेगा उसके ऊपर क्या बनाएगा, उसको अलग से केस डालेंगे जब तक टैक्स नहीं पे करेगा, गवर्नमेंट आपको टैक्स का क्रेडिट नहीं देगी। ओके ठीक, अगर कोई टैक्स नहीं पे करेगा 3 महीने बाद ऑटोमेटिक नोटिस आ जाएगा, 6 महीने बाद नंबर कैंसिल हो जाएगा। इनवॉइस जनरेट करने का कोई स्पेसिफिक पैटर्न है, किसी पैटर्न नहीं करना है, व्हाट्सएप वगैरह पे काफी इनवॉइस में डिटेल्स है, ये सारी डिटेल्स होनी चाहिए इनवॉइस में, फॉर्मेट आप जो मर्जी डिजाइन करिए कोई दिक्कत। डिटेल्स में क्या क्या, जीएसटी नंबर, लंबी सी डिटेल्स है आप इनवॉइस रूल्स में, फर्स्ट रूल है वो आप रेफर कर सकते हैं, तो वो डिटेल्स आपको मेंशन करनी है। सौरभ चौहान। अच्छा जैसे सर्विस टैक्स में सर, माय नेचर ऑफ बिजनेस इज टू प्रोवाइड मैनपावर फॉर इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज, तो सर जो लोग मेरे लिए काम करते हैं 100% मैनपावर मेरी स्टूडेंट्स होते हैं, पार्ट टाइमर्स होते हैं, तो उस केस में क्या होगा सर? स्टूडेंट्स आपके एम्प्लॉयज तो है नहीं? नहीं सर। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट पे आते हैं तो उस पर आपको रिवर्स चार्ज पे करना पड़ेगा। 100% पेमेंट्स पे होगा फिर तो ये? बिल्कुल। जैसे सर्विस, सी यू गेट अ क्रेडिट नेक्स्ट मंथ, इशू क्या है, एक बार थोड़ा सा कंप्लायंस है, प्रमोटर की रेट बढ़ गया। चलो जी ओके। सर्विस टैक्स में मुदित, सर्विस टैक्स में रिटर्न रिवाइज कर सकते थे, इसमें कैसे हुआ? इसमें भी कर सकते हैं, पर रिटर्न रिवाइज नहीं करेंगे आप, नेक्स्ट मंथ एडजस्टमेंट एंट्री पास करेंगे। सो दैट इज ओनली फॉर अ मंथ, अगले साल के सितंबर तक आप करेक्शन एंट्री पास कर सकते हैं। सो लेट्स से आई एम टॉकिंग अबाउट 17-18, तो 17-18 में आपने कोई गलती कर दी, उसकी करेक्शन एंट्री आप नेक्स्ट ईयर सितंबर के रिटर्न, सितंबर 2018 के रिटर्न तक करेक्शन एंट्री पास कर सकते हैं कि ये मैंने एंट्री गलत डाली थी, उसका रेफरेंस देते हुए करेक्ट एंट्री हुई है वो डाल सकते हैं रिटर्न के फॉर्मेट्स में, सब कुछ, चाहे वो परचेज है चाहे सेल है। एक क्वेश्चन था कि जो हमें इनपुट टैक्स मिलेगा, जो भी इसका क्रेडिट मिलेगा, वो क्या हमें सिर्फ उसी के अगेंस्ट, मतलब आईजीएसटी के अगेंस्ट आईजीएसटी का मिलेगा? आप बेसिकली सीजीएसटी और एसजीएसटी आपस में क्रॉस यूटिलाइज नहीं कर सकते, और वो इशू जनरली आएगा भी नहीं। तो मतलब अगर हमारा एक जगह पे इनपुट ज्यादा बन रहा है और एक जगह पे हमें पे करने वाला है, तो पे करना ही आईजीएसटी और क्रेडिट आप सीजीएसटी एसजीएसटी आईजीएसटी तीनों पे करने के लिए यूज कर सकते हैं। ओके, इंटर आपस में इनका बस सीजीएसटी और एसजीएसटी क्रॉस यूटिलाइज नहीं हो सकते, और वो जनरली सिचुएशन राइज भी नहीं करेगी। मुझे देख इनकम टैक्स की रिक्वायरमेंट से जीएसटी की नहीं है। मुझे अगर हमने एक इनवॉइस रेज किया अप्रैल के मंथ में फॉर 100 rupees टू अ क्लाइंट, 100 rupees के ऊपर मैंने, हाँ जी, 100 rupees के ऊपर मैंने जीएसटी जमा करवा दिया, क्लाइंट ने वो इनवॉइस अप्रैल में नहीं बुक किया, उसने मई में बुक किया, उसने उसके ऊपर 10 rupees एक डिस्काउंट काट लिया, हाँ, वो डिस्काउंट की रिवर्स एंट्री कैसे हुई? आप मई के अंदर उसे एक क्रेडिट नोट देंगे, वो आपको डेबिट नोट देगा, आप उसे क्रेडिट नोट देंगे, उस पे जीएसटी का एडजस्टमेंट कर लेंगे। तो ये जो लायबिलिटी में जो क्रेडिट नोट है, ये मैं कितनी देर तक, मतलब अपना इनवॉइस अगर मैंने अप्रैल में काटा, अगले साल के सितंबर, बेसिकली अगले साल के सितंबर तक अपनी पिछले साल की बुक्स क्लोज करनी है। हाँ, एनी एडजस्टमेंट, सच एडजस्टमेंट यू भी है, वो सारे आपको अगले साल के सितंबर तक करनी है। मोदी जी, मोटी मोटी बात ये है कि आपको हम लोगों ने इसलिए बुलाया कि अभी इतना कुछ सुन के तो सबको टेंशन ही होगी कि काम करें कि अकाउंटेंट साथ लगे घूमें, तो ये बताओ कि इजी कैसे होगा, मतलब अभी काम करें या टैक्सेशन करते रहे, ले क्रेडिट डेबिट कुछ ऐसा? अच्छा सीए बंद कर दो, अच्छा सीए हायर कर लीजिए, ये सोल्यूशन, मतलब थोड़ा सा सोल्यूशन बता दो। अच्छा सीए हायर कर, पहले था सर्वी टैक्स लिया और लिया तो दे दिया, सिंपल, तो जीएसटी ऐसे सिंपल है, जीएसटी में ऐसा है कि सपोज करो जैसे आप बोल रहे हो कि अभी सौरभ ने क्वेश्चन पूछा था मैन पावर के लिए कि अगर मैं पे कर रहा हूँ तो मैं कैसे लूंगा, अब कोई देने वाला तो है नहीं, आपने बोला स्टूडेंट्स है, उसका कोई सलूशन क्या का, कोई बाउचर या समथिंग, कुछ कुछ नहीं, मतलब मोटी मोटी बात नुकसान है, तो कोई सोल्यूशन कुछ भी? देखिए अभी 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 कोई नहीं बोल रहा है, अभी देखिए सोल्यूशन ये मोदी जी है बस, अभी सोल्यूशन सोल्यूशन बताता हूं आपको, सोल्यूशन बताता हूं सर, जो आंसर दो जो अभी मैं बोलूं, हां जी आप मुझे जवाब देना ना, तो बात मैं बता देता हूं, बढ़ मोदी जी देखिए प्रॉब्लम ये हो रही है कि हम लोग ये सोच रहे हैं कि सर्वी टैक्स बेस्ट है या जीएसटी, आपके मुताबिक जीएसटी ठीक है क्योंकि सरकार को फायदा,
पर हमें ना फायदा चाहिए ना नुकसान चाहिए, हमें सोल्यूशन चाहिए कि हम किसी से अगर जीएसटी ले रहे तो हम देंगे किस तरीके से, अलग अलग तरीके कैसे? आंसर मैं आपको ये नहीं कह रहा जीएसटी अच्छा बिकॉज गवर्नमेंट को फायदा है, गवर्नमेंट को फायदा है ही है, बिजनेस को ही फायदा है, ये हमें ही फायदा है। हाँ बिजनेस को, आप बिजनेस ही करते हैं। हाँ जी तभी यहाँ पे ठीक है। उन्होंने क्वेश्चन पूछा मैं 5-20 लाख का इक्विपमेंट लेता हूँ, मुझे क्रेडिट मिलेगा नहीं मिलेगा? पहले मिलता था? नहीं मिलता था। जीएसटी में मिलेगा। इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज को मैंने बताया किस तरीके से फायदा हो सकता है जीएसटी में, किसको फायदा हो रहा है? कंपनीज को। तो कुछ कंप्लायंस कंपनी को, देखिए दिल्ली की कंपनी का बिल हमारा, हमने बोला दिल्ली की कंपनी है और चंडीगढ़ की कंपनी का बिल, तो वो हमारे पर ज्यादा लॉयल्टीज है, वो बोलेंगे होटल बुक कर दो, पेमेंट तो देंगे नहीं, होटल हम बुक करेंगे। देखिए और ऊपर से टैक्सेशन भी हम ही करें, तो कुछ तो मतलब हो ना, मतलब ऐसा देखो अगर इसके बारे में अगर पढ़ना हो या सब कुछ करना तो सीए तो साथ ही रखना पड़ेगा फिर, देखो इतने भी तो किसी को समझ नहीं आएगा। देखिए हमें मोटी मोटी बात में आप हर चीज बताइए कि आपके लिए रास्ता है अच्छे वाला। मैं नहीं खाई सर जी, मतलब चल रहे सर अपन भी बोली सर, तो सर थोड़ा सा मतलब इसे ये करें कि सिंपल लैंग्वेज में आप अपनी इजी लाइफ कैसे बना सकते हो, बिजनेस कैसे साफ सुथरा कर सकते हो, मेरा बोलने का मतलब ये। सर कैमरा बंद है सर, बंद करो। यस ये देखो ऊपर है, सब कुछ मिलेगा। कंडीशन में क्या है, आपके पास बिजनेस के नाम पे, बिजनेस के जीएसटी नंबर पे आपको क्रेडिट इनवॉइस आना चाहिए, तभी आपको क्रेडिट मिलेगा। आपको एयरलाइंस को जीएसटी नंबर देना पड़ेगा तभी आपको क्रेडिट मिल पाएगा। अगर एयरलाइन ने अपने रिटर्न में जीएसटी आर वन रिटर्न में आपको सप्लाई नहीं दिखाई तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। बट दे हैव स्टार्टेड टेकिंग प्रोविजन। मनीष भाजी परसों ना मैंने शताब्दी की टिकट बुक कराई थी, उसमें ऑप्शन आ गया, मैंने उसमें अपना आईजीएसटी नंबर दिया था, मेरे पास जो इनवॉइस है उसमें कोई 70 रुपए का हमारे पास जीएसटी का क्रेडिट वापस आ गया। तो वो अभी आईबीओ मेरी कल बात हुई थी, सबसे ज्यादा यूज करता हूँ, इवन दे आर पुटिंग इट इन, प्रोविजन हर जगह हो रहा है। एवरी कंपनी, एयर इंडिया की वेबसाइट में देखी थी, उस पर आ रहा है जीएसटी नंबर। सरकारी तो आ गया सर, प्राइवेट में अब आ रहा है अभी। सेकंड मंथ अगर जैसे एक्सपोर्ट कीजिए, वीजा लगवाते हो? हाँ जी वीजा, फर्स्ट वन वीजा। हाँ जी वीजा पे भी हमें जी टैक्स पे करना है, राइट ना? वीजा फीस पे नहीं होगा, कहीं भी किसी भी कंट्री का वीजा लगवाते हैं वीजा फीस जनरली पे नहीं होगा, गवर्नमेंट फीस है ना वो, गवर्नमेंट फीस के ऊपर भी चार्ज लेते हैं हमारे से। नहीं अगर गवर्नमेंट फीस पे चार्ज कौन से, पहले सर्विस चार्ज कुछ लग के आ रहे थे, सर्विस चार्ज साइलेंस बैकबेंचर्स थैंक यू। कुछ चार्ज जो हम पे कर रहे थे ना, विद सर्विस चार्ज पे कर रहे थे, सर्विस चार्ज अलग चीज है, सर्विस चार्ज अलग। पहले की बात करूं, अब लगेगा नहीं लगेगा वीजा पे? नहीं लगेगा, नहीं लगता। गवर्नमेंट फीस है ना, गवर्नमेंट फीस है ना वो, राइट, सरकारी फीस पे नहीं लगेगा। वीजा अगर लगा हुआ है सपोज कीजिए मेरे नाम से पर्सनल, एक होता है वीजा टूरिस्ट वीजा सपोज कीजिए, एक होता है बिजनेस वीजा। अगर मैंने टूरिस्ट वीजे पे पासपोर्ट पे ट्रेवलिंग कर ली और टिकट मैंने कंपनी के नाम से ले ली, क्या बेनिफिट मिलेगा? वो आपको डिसाइड, बिजनेस पर्पज के लिए जा रहा हूँ, आपने डिसाइड करना है वो कि वो पर्सनल यूज के लिए या बिजनेस यूज, बिजनेस के लिए। अगर बिजनेस के लिए मिलेगा वीजा, भी बिजनेस वीजा लगवाना पड़ेगा मेरे को? सी आपको, आप मेरी बात सुनो, मैं आपकी बात समझ, मेरी बात सुनिए, आपने कल वो प्रूव करना है अथॉरिटीज को कि भैया बिजनेस पर्पज के लिए लगा, टूरिस्ट वीजा मैंने इसलिए लगाया, आपको प्रूव करना है। अगर वो बिजनेस पर्पज के लिए क्रेडिट इज अलाउड, बिजनेस पर्पज पर्सनल यूज के लिए तो क्रेडिट इज अलाउड है। सर मुझे जी, हाँ जी, आपने बोला था पहले प्रेजेंटेशन में कि जो भी क्लाइंट देगा पेमेंट एडवांस में भी, उसमें जीएसटी वो देगा कि नहीं देगा साथ? हेलो, बता दिया हमने, सही आंसर है। मुझे सर एक चीज हुआ क्या, वो बता रहे हैं उनको एडवांस मिलता है, वो बता रहे हैं उनको एडवांस मिलता है, सिर्फ मांगना पड़ता है काम करना। हाँ जी मुझे सर, किसी की कंपनी के साथ हम बार्टर डील करते हैं, सपोज करो मैंने जम्मू में उनका काम किया और उन्होंने बार्टर में मुझे प्रोडक्ट दे दिया अपना, वो मेरे मोहाली ऑफिस में डिलीवर हो गया, उस प्रोडक्ट को मैं फ्री सैंपलिंग में जम्मू बांटूंगा,
तो कैसे जाएगा प्रोडक्ट वहां पे? आपको पहले मोहाली डिलीवर हो रहा है प्रोडक्ट? प्रोडक्ट मुझे मोहाली डिलीवर हो जाएगा मेरे, वो आपने फिर फ्री सैंपल में बांटना है? वो मुझे फ्री सैंपलिंग में बांटना है। थोड़ा एग्जांपल किस नाम से कटवा जाएगा? एग्जांपल देंगे मेरे को, एक्चुअल सिनेरियो देंगे थोड़ा। सपोज करो कि वहां पे हम मॉल का इवेंट कर रहे हैं, मॉल में उन्होंने बोल दिया कि हमें स्पॉन्सरशिप ले आओ और आप इवेंट कर लो यहाँ पे, ठीक है। हमने वहां पे गाड़ी वाले को बोल दिया कि आप गाड़ी दे दो, अपना डिस्प्ले लगा लो, ठीक है, मॉल से कोई चीज नहीं है। टी शर्ट्स वाले को बोल दिया कि टी शर्ट्स दे दो फ्री में, हम आपके कस्टमर्स को गिफ्ट कूपन दे देंगे, वहां पे फ्री में बांट देंगे। हमने स्पॉन्सरशिप यहाँ से ले ली गाड़ी वाले से, टी शर्ट्स भी बाटर में ले ली, उन्होंने हमारे ऑफिस एड्रेस पे डिलीवर कर दी, बाद में जम्मू के अंदर है। तो वापस लेके जाओगे? मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि वापस लेके जाएंगे? नहीं, वापस लेके जाओगे ना? हाँ, जम्मू में बांटूंगा ना, जम्मू में बांटोगे तो वापस के नाम से इनवॉइस जनरेट होगा, वो तो फ्री सैंपलिंग में जाएगा उसके बाद। देखिए, पहली बात तो ऐसी ट्रांजेक्शन में नुकसान होगा जीएसटी में। कारण क्यों? जो बाटर ट्रांजेक्शन हो रही है वो ऑन पेपर होगी, ऑन पेपर होगी। तो पहली बात, बार्टर ट्रांजेक्शन में दोनों पार्टी एक दूसरे को जीएसटी चार्ज करेगी, दोनों करेंगी, ठीक है, वैल्यू भी होगी, जीएसटी भी चार्ज करेगी। अब वो आपने जो आपने टी शर्ट्स मिली, आपने फ्री सैंपल बांट दी, वो तो फ्री सैंपल बांट दी, ठीक है। अब फ्री सैंपल अगर आपने टी शर्ट्स बांट दी तो उसका आपको ITC नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने फ्री सैंपल्स बांट दी। और वो मुझे जमा करवाना पड़ेगा फिर? वो मेरे लिए उसमें वो जमा कराना पड़ेगा। तो अगले महीने अगर आपने कोई प्रोडक्ट फ्री सैंपल में बांट दिया तो उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। ऐसे इवेंट में हम टी शर्ट्स हायर कर लेते हैं, प्रोडक्ट खरीद लिया और वहां पे हमने फ्री में बांट दिया कस्टमर्स को, फिर ये ना आपका थोड़ा सिनेरियो कॉम्प्लेक्स है, तो बैठ के समझना पड़ेगा। प्रोग्राम के बाद हम बैठ के समझ लेंगे, डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि अलग अलग ट्रांजेक्शन का उसमें स्पॉन्सरशिप भी कह रहे हो, स्पॉन्सरशिप कहाँ से आ रही है, कैसे आ रही है, बैठ कर डिस्कस करना पड़ेगा, ठीक है, उसमें क्या क्या ट्रांजेक्शन बन रही है। और मुझे वहां पे रजिस्टर करवाना पड़ेगा कंपनी को? मैं आपको कह रहा हूँ, बैठ कर डिस्कस कर लेंगे। मधु जी, हाँ जी, पहले जब इससे पहले जीएसटी से पहले हम क्या कहते हैं, क्रेडिट से सामान ले लेते थे किसी से भी। जैसे मैंने परसों की बात है, कपड़े लोगों को फोन करा कि भाई लड़का भेज रहा हूँ कपड़े दे दे, वो कह रहा कि मैं जो लास्ट ईयर वो तो कर दिया, बट आगे से क्रेडिट नहीं होगा क्योंकि जीएसटी के चक्कर में। वो क्यों? ये दूसरे वाला क्रेडिट है और उधार लेने वाला क्रेडिट देने वाला नहीं। उधार उसको मैं क्या बोलूँ कि भाई कि कितना कुछ टाइम दे सकता हूँ उसको मैं, कि इतने दिन के अंदर है कि जीएसटी उसको दे दूँ, बाकी जो अपनी अमाउंट है वो रह जाए, वो आपको उसे नेगोशिएट कोई और ऑप्शन? बेसिकली अभी तक कपड़ा एग्जाम्प्ट था, अब जीएसटी लग गया, इसलिए वो आपसे बेसिकली अपनी जीएसटी अमाउंट प्रोटेक्ट करने की सोच रहा होगा। वही ना, पहले तो होता था कि चलो ठीक है जल्दी जल्दी हो गया, अब वो है कि कपड़ा देखो दो नंबर में बहुत बिकता था पहले, अब जीएसटी के बाद थोड़ा कम हो जाएगा, तो दैट इज वन रीजन। तो ऑप्शन कोई नहीं इसमें? बात करके देखिए, एवरी कंपनी इज नेगोशिएटिंग विद इट्स वेंडर एंड कस्टमर्स, हर कंपनी अपने वेंडर और कस्टमर से। सर मैं उससे बात भी करूं तो क्या करूं उसको? मैं ये तो बोल नहीं सकता कि भाई कोई बात नहीं जीएसटी भी आप दो और पैसे भी ना दो, कोई नहीं, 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 तो जीएसटी दे दो ना उसे, कहो जीएसटी ले ले, मतलब ये बोलूं उसको भी जीएसटी ले लो, जो क्रेडिट वो जो सामान के जो अमाउंट है वो क्रेडिट बिल में चलेगा, ये बिल्कुल वदित फॉर खुश कर। इवेंट मैनेजमेंट जो हम बिलिंग करते थे इससे पहले तो 15% टैक्स लगाते थे। अच्छा, तो हमने सिनेरियो समझ लिया कि हम कंसोलिडेट करके 18% टैक्स लगा देंगे। क्या हम एक ही इनवॉइस में तीन तरह के टैक्सेस दिखा सकते हैं? इज इट पॉसिबल? क्योंकि हमारा क्लाइंट क्या बोलता है कि मैं आपको एक कंसोलिडेटेड इवेंट दे रहा हूँ इन विच आपको पेंटिंग भी करनी है, फ्लेक्स भी करनी है, तो मेरे से अच्छा रेट फ्लेक्स वाले का हो जाएगा क्योंकि वो 5% चार्ज कर रहा है और मैं 18% चार्ज कर रहा हूँ। मार्केट में कंपटीशन बहुत हाई है इस सिनेरियो में, तो क्या हम एक ही बिल पे तीन या चार तरह के टैक्सेस जो डिफरेंट टैक्सेस कैन वी? अगर आप फ्लेक्स का 5% लगाएंगे और इवेंट का 18% लगाएंगे, कल वो गवर्नमेंट कहेगी ये तो कॉम्पोजिट ट्रांजेक्शन थी, एग्रीमेंट भी आपको कॉम्पोजिट था, हम तो इस पर 18% लगेंगे। सी, आपके क्लाइंट को नुकसान नहीं हो रहा, क्लाइंट को नुकसान नहीं हो रहा अगर वो 5 पे कर रहा है, 18 पे कर रहा है, उसे फुल ITC मिल रहा है। पर कुछ क्लाइंट हमारे ऐसे हैं जैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको रिटर्न में उनको सर्विस टैक्स आई नहीं उनके, तो उनका डायरेक्ट बिलिंग करवा दो ना फ्लेक्स का, बेटर है डायरेक्ट। फिर हमारा मार्जिन कैसे आएगा वो आपको देखो बाकी जगह कवर अप करना पड़ेगा, कुछ जगह टैक्स का है, वी कांट हैव लड्डूज इन बोथ आवर हैंड्स, सिंपल सी बात है। नहीं, मल्टीपल टैक्सेस पॉसिबल है, सी देयर इज अ कांसेप्ट ऑफ कंपोजिट सप्लाई।
एक सिंपल सा सिनेरियो, मैं कुछ और सिनेरियो लेके जाता हूँ। सिंपल सा सिनेरियो, आप गुड्स ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, गुड्स सेल कर रहे हैं 100 रुपए का, और आपने 10 रुपए फ्रेट चार्ज किया। फ्रेट पे वैसे 5% टैक्स रेट है, गुड्स 18% के है, ठीक है। अब कस्टमर मेरा, अब मैं क्या करता हूँ, 100 रुपए पे 18% और फ्रेट पे, क्योंकि इस सिनेरियो में क्या होता है, जब आपने फ्रेट अलग से चार्ज कर लिया इनवॉइस पे, 110 पे 18% लगेगा गुड्स का आइटम रेट, गुड्स वाला रेट लगेगा। फ्रेट पे वैसे 5% है, बट क्योंकि आपने गुड्स के लिए फ्रेट भी दिया साथ में, तो उस पर भी 18% टैक्स रेट लगेगा। मैं क्या करता हूँ, फ्रेट का अलग इनवॉइस बना देता हूँ और कहता हूँ 5% पे दे दूंगा ये, ठीक है। वेदर दैट इज पॉसिबल, कस्टमर फ्रेट लेने आ रहा है, गुड्स लेने आ रहा है, गुड्स लेने आ रहा है, फ्रेट इज इंसिडेंटल और एंसिलरी और पार्ट ऑफ द होल कॉन्ट्रैक्ट, उसको आपने ब्रेक कर दिया तो दैट इज नॉट अलाउड वहां पे, इट इज अ कॉम्पोजिट ट्रांजेक्शन। सो हेयर ऑल्सो इट इज अ कॉम्पोजिट ट्रांजेक्शन, उसको आप ऐसे ब्रेक करेंगे जस्ट फॉर द पर्पज ऑफ टैक्स परस्पेक्टिव, ऐसे ब्रेक करेंगे, दैट विल बी वेरी इजिली चैलेंज्ड। एंड वन मोर क्वेश्चन, अगर हम डिफरेंट डिफरेंट हमारे एलिमेंट्स हैं एलिमेंट शीट के अंदर, फ्लेक्सेस, साउंड, लाइट, डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, और एलिमेंट के एंड में हमारा 100 रुपीज इज अ टोटल बिलिंग अमाउंट, वो 100 रुपीज का बिलिंग अमाउंट के ऊपर हमारे एजेंसी फीस इज फॉर एग्जाम्पल 10% इज 10 रुपीज, तो क्या हम GST हमारे पास सबके बिल है ऊपर से 110 पे लगाओगे आप, तो हम GST 110 पे लगाएंगे या तो पॉसिबल है? उसका एक सोल्यूशन ये है, उसका एक सोल्यूशन ये है, सारे बिल्स जो है आप अपने क्लाइंट के नाम पे लो, या तो सारे बिल्स अपने क्लाइंट के नाम पे लो, यू एक्ट एज अ प्योर एजेंट, प्योर एजेंट मतलब यू आर नॉट टेकिंग एनी मार्जिन्स, आपको कोई मार्कअप नहीं है, ठीक है। या तो आप एज अ प्योर एजेंट वर्क करिए कि इट्स प्योर रिम्बर्समेंट, मैंने 100 रुपए दिए 100 रुपए ले लिए, मेरा कोई मार्जिन नहीं है, और बिल भी उसके नाम पे, बस मेरे थ्रू पेमेंट रूट हो रही है, ठीक है। सर हेलो, मैं क्या, हम आर्टिस्ट को पेमेंट कैसे करेंगे, जैसे हम पहले आर्टिस्ट को बुक करते थे, लाइक पंजाबी सिंगर बुक करते थे हम, उनके चार्जेस लाइक 5 लाख थे, हम उन्हें बोलते कि हम आपको कैश पे कर देंगे कुछ डिस्काउंट वगैरह, तो वो कहते चलो 4 लाख पे कर दीजिए, 2 लाख एडवांस, 2 लाख ऑन स्टेज पहले, तो अब हम कैसे पे करेंगे उनको? आपको GST चार्ज करेंगे, जितना वो बिल देंगे उस पर GST चार्ज करेंगे, उसका आप क्रेडिट ले लेना। हमें पहले पे करना पड़ेगा क्या? जो कैश वाली ट्रांजेक्शन तो रिकॉर्ड में गई ही नहीं रही है, नहीं आ रही। हाँ जी बिल्कुल, वो तो आपका सोल्यूशन, आपका उधर मैं देखिए आपको ही बोल रहा हूँ मैं। नोट डाउन कर लिया आपने? अच्छा मोदी जी, हेलो सर, जो हम अपने एम्प्लॉइज को इंटरेस्ट में कैश देते हैं उसको कैसे एडजस्ट करेंगे? जैसे 10 लाख 20 लाख जाता है इवेंट में, अगर मेरा 50 लाख का इवेंट है तो उसमें प्रॉब्लम क्या है, आपको क्या इश्यूज क्या लग रहे हैं उसमें? जैसे इम्प्लॉइज को देते हैं सर, हाँ। उसका तो हम GST कैसे लेंगे, क्योंकि इम्प्लॉइज के नाम पे तो GST नंबर होगा नहीं। हाँ तो इम्प्लॉइज को इंटरेस्ट देते हैं, खर्चे के बिल तो आपके नाम पे होंगे ना, आपके सर, जो लोकल है जो विदाउट GST है उसको कैसे करेंगे? उसमें रिवर्स चार्ज पे करके क्रेडिट ले लोगे? नहीं, टू इज एक्सटेंड, अगर हमारे कोई एम्प्लॉई होटल में जाते हैं, बाहर रहते हैं और स्टे कर रहे हैं वो बाहर, फॉर एग्जांपल हम लोगों ने उन्हें एक कैंपेन के लिए भेजा फॉर 45 डेज, वो चंडीगढ़ पे जा रहे हैं, मल्टी स्टेट्स इवेंट है, वो करने के बाद उन्होंने बिल बाय मिस्टेक और व्हाटएवर उन्होंने अपने नाम पे बिल ले लिया, अभी हम क्या करते हैं उसका, हमें सर्विस टैक्स इनपुट मिल जाता है, अलाउड नहीं है, ले रहे हैं तो गलत बात है, पर हमारा चेक किया सर्विस इंस्पेक्टर ने ही से डील जनरली नहीं मिलता, अगर एम्प्लॉय के नाम पे है तो नहीं मिलेगा। अब इंस्पेक्टर तो आपको पता आजकल कैसे होते हैं, छोड़ो आप। हाँ जी, एनी मोर क्वेश्चंस? इसके बाद 1-to-1 भी कर पाएंगे हम लोग, सेंट्रल गवर्नमेंट एज क्लाइंट, आई हैव सेंट्रल गवर्नमेंट एज क्लाइंट एंड आई एम गिविंग सर्विसेज ऑल ओवर इंडिया, उस केस में मेरा जहां पे आप बिलिंग कर रहे हो उस एड्रेस पे, सो दैट मींस अगर मैं चंडीगढ़ से कर रहा हूं तो चंडीगढ़ जहां क्लाइंट के एड्रेस, क्लाइंट दिल्ली से, ऑब्वियसली सेंट्रल गवर्नमेंट दिल्ली, IGST। अच्छा, एक क्वेश्चन ना बीच में पूछा था किसी ने कि उसका आंसर हमारा क्लियर नहीं हुआ, कि अगर हम लोग फॉर एग्जांपल हमें डाउट है हमारे वेंडर के ऊपर कि वो पे नहीं करेगा, तो क्या हम उसका GST पे कर सकते हैं? उसकी GST की पेमेंट 1 महीने बाद कर देना, उसकी GST की पेमेंट हम 1 महीने बाद कर दे रोके, हाँ उसको पहले बोले कि वो डाल दे, उसके बाद हमारे पास अगर इनपुट खड़ा हो जाएगा तो हम विल पे देम। मेनी कॉर्पोरेट्स आर एक्चुअली डूइंग दिस, पर उसको जहां पे आप डाउट कर रहे हैं,
नहीं, जहाँ पे दीज आर बिजनेस डिसीजंस। अब मारुति कंपनी लाइक मारुति कैन एक्चुअली डू इट, उसके 1000 वेंडर्स है, अगर 1000 में से 200 ने भी डिफॉल्ट कर दिया उसके लिए बड़ा हिट हो जाएगा। एंड वो अपने वेंडर्स पे बोल सकता है भाई मैं तुम्हें पेमेंट तब करूँगी जब तुम पे कर दोगे। तो इट ऑल डिपेंड आपकी कमर्शियल डीलिंग कैसी है। अगर आपका इतना कंट्रोल है अपने वेंडर पे तो करिए ऐसे, एंड कंपनीज कर रही है। बट जहाँ पे अगर वेंडर पे कंट्रोल नहीं है, वेंडर का हाथ ऊपर है, वहाँ पे आप नहीं कर पाओगे। इट इज़ ऑल कमर्शियल थिंग्स। और फॉर एग्जांपल 5000 की लिमिट हमारी 6000 हो गई पर डे, तो क्या हमें 5000 छोड़िए 1000 फुल पे? थैंक यू सर। एक कुछ एग्जेम्पशन सुनने में आई है, वो कहते हैं जो 20 लाख की और 75 लाख की एक स्लैब है। 75 लाख हमें अवेलेबल नहीं है, हमारे लिए एप्लीकेबल नहीं है। हमारे लिए मतलब कॉम्पोजिशन स्कीम है, वो सिर्फ गुड्स मैन्युफैक्चरर ट्रेडर और रेस्टोरेंट्स के लिए है। और सर 20 लाख वाली उसमें काम कैसे करेंगे? 20 लाख की लिमिट, अगर आपकी टर्नओवर साल में एक पैन पे 20 लाख से कम है तो आप उसकी एग्जेम्पशन ले सकते हो। उसमें आप इंटरस्टेट बिलिंग नहीं कर सकते। एक पैन परमानेंट अकाउंट नंबर, उसमें आप इंटरस्टेट बिलिंग नहीं कर सकते। इफ़ यू आर डूइंग इंटरस्टेट बिलिंग आपके लिए लिमिट जीरो हो जाती है। यू आर मैंडेटली रिक्वायर टू गेट रजिस्टर्ड। एक दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट, आप सोचो कि भाई मेरी तो 20 लाख से कम है, मैं जीएसटी में रजिस्ट्रेशन ले लेता हूँ और 20 लाख के बाद टैक्स पे करूँगा। जो सर्विस टैक्स में होता था रिटर्न सर्विस टैक्स रजिस्ट्रेशन है, बट मैं 10 लाख तक टैक्स नहीं पे करूँगा। जीएसटी में ऐसा नहीं है। वंस यू आर रजिस्टर्ड अंडर जीएसटी, आपके लिए जीएसटी पे करना मैंडेटरी है, चाहे आपकी टर्नओवर 5 लाख की है। तो सर वो इंट्रा स्टेट है, सारी लोकल है, फिर भी आपके लिए जीएसटी पे करना जरूरी है। मी एज एन एजेंसी, अगर मेरे लिए कोई वेंडर काम कर रहा है जो अपने आप को उस 20 लाख वाले स्लैब में कंसीडर करता है, हम लोग कैसे काम करेंगे? आपको रिवर्स चार्ज पे करना हो, वो हम पे करेंगे सेम वे। अरे देखो चीज, कोई हमारा वेंडर है, उसका अब टोटल जीएसटी व्हाटएवर बिलिंग इज डन विद अस विद अदर क्लाइंट्स, उसका जीएसटी ऐसे 100 रुपीस उसने जमा कराने, उसके पास नहीं थे, उसने 50 जमा कराए, तो क्रेडिट मिलेगा उसके इसमें? सारे कस्टमर्स को नहीं मिलेगा। किसी को नहीं मिलेगा? किसी को नहीं मिलेगा। बेसिकली जीएसटी सिस्टम ऐसा है, उन्होंने सिस्टम ऐसा डाल दिया है कि आपको टैक्स पे करना पड़ेगा मंथली बेसिस पे। तो पेमेंट देने से पहले जीएसटी जमा पहले रख लें अपने पास, कि जब जीएसटी जमा करा दोगे तो हम दे देंगे। तो सारा ही है, क्योंकि आइडेंटिफाई कैसे करेंगे किसका करा दिया किसका नहीं कराया? सिस्टम तो अच्छे अच्छे वाले ढूंढ लो। हाँ जी सारे चोरी नहीं सारे खर्चा। इस इशू पे अब तो जीएसटी आने के बाद आप बोल रहे हैं, एक साल से लोग बहुत रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, गवर्नमेंट ने बिल्कुल नहीं सुनी किसी के। एक इस प्रोविजन को आगे एक साल से ऊपर हो गया। 14 जून 2016 में फर्स्ट लॉ आया था, फर्स्ट ड्राफ्ट आया था, उसमें ये प्रोविजन था, तब से रिप्रेजेंटेशन इतनी हुई है पूछो मत, बट गवर्नमेंट ने किसी के नहीं सुनी। अब तो जीएसटी लॉ बन ही गया। सो आई थिंक मोदी जी एक ही क्वेश्चन है। हाँ जी हाँ जी पूछो पूछो यार। सर कैश को कैसे मैनेज करना है, कि जैसे मान लीजिए कैश 2 लाख रुपए निकालना है और उसको कमीशन में बांटना है ब्लैक में, इसको कैसे करेंगे? ब्लैक मतलब कोई ऐसा एक्सपेंस जो अनऑफिशियल है? अनऑफिशियल मतलब वो हो सकता है कमीशन, जो भी आपका एक्सपेंस है, जो भी आपका प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सपेंस आ रहा है उस पर आपको जीएसटी रिवर्स चार्ज में जनरली पे करना पड़ेगा। जनरली इसलिए बोल रहा हूँ, जो सैलरी का एक्सपेंस है उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। हाँ जी ठीक है ना, तो जिस खर्चों पर जीएसटी लगता है उस पर आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा और उसका क्रेडिट ले लोगे, मोस्टली क्रेडिट भी मिल जाएगा। मतलब 10,000 का चालान कट गया हमारा, तो जीएसटी काट के दे उसको भी साथ में दे दे, चलान पे नहीं लगेगा जी। हाँ जी चलान पे जीएसटी नहीं लगेगा। नहीं सर कहने का मतलब मैं चलान तो सर एक थोड़ा डिसेंट वर्ड यूज कर रहा हूँ, हमारे कितने करते हैं हम बता नहीं सकते आपको, बट कहने का मतलब सपोज मैं 10,000 रुपया मेरा एक एक्सपेंस है जो मैं अभी तक 10,000 प्लस 18% 10,000 उसको दोगे और 18% मैं गवर्नमेंट को पे करके उसका क्रेडिट ले लेंगे। नहीं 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 जरूरत, कोई जरूरी नहीं है। नहीं नहीं लेबर के पास कहाँ पैन होगा? सर
सर ये जो पूछना चाह रहे हैं खर्चा क्या दिखाएंगे हम लोग, खर्चा क्या दिखाएंगे जो एक्चुअल होगा? पहले तो ट्रांसपोर्टेशन तो ऐसे निकल जाती थी। इसमें ना एक चीज ध्यान रखना, साल के एंड में जो खर्चे डालने वाला सिस्टम नहीं चलेगा। साल के एंड में खर्चे डालोगे उसमें जीएसटी रिवर्स चार्ज में पे करना पड़ेगा अलॉन्ग विद इंटरेस्ट, तो या तो इनकम टैक्स पे कर लो या जीएसटी पे कर लो। तो अच्छा हूं जो माल भेजा ਗੱਡੀ ਚ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਚਲਾਨ ਕੱਟ ਉਸਦੇ ਚਲਾਨ ਤੇ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਾਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਸਮਾਨ ਕਿਸ ਕੋ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਅਭੀ ਸਮਾਨ ਮੇਰੇ ਕਿਸੇ ਕੋ ਹੋਗਾ ਨਾ, ਹੋਰ ਕੰਪਨੀ ਕੋ ਹੋਗਾ। ਚਲਾਨ ਹੀ ਚਲਾਨ ਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਮਾਨ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ। ਚਲਾਨ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੇ ਚਲਾਨ ਵੀ ਸ਼ੋ ਕਰਨੇ ਪੜੇਗਾ ਵੀ ਆਪ ਇਹ ਸਮਾਨ ਗਿਆ, ਉਸਕੋ ਬਿਲਿੰਗ ਚਲਾਨ ਜੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੇ ਕਿਤਨੇ ਚਲਾਨ ਆਪਨੇ ਇਸ਼ੂ ਕੀਏ ਜਾਏਗੀ ਉਹ ਜਾਏਗੇ ਨਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਏਗੇ, ਰਿਟਰਨ ਮੇ ਜਾਏਗੇ। ਐਨੀ ਮੋਰ ਕੁਐਸਚਨਸ? जैसे कई बार किसी क्लाइंट को हमें फ्री में कुछ फ्रीबीज करना पड़ता है, जैसे ये अभी ये सब लगा दिया तो किसी क्लाइंट को हमें फ्री में देना पड़ता है, यू नो। अब जैसे मैंने परविंदर से सामान लिया, जो ये अभी भाई साहब बोल रहे थे, हाँ इनसे मैंने सामान लिया और इनको मैंने बोला कि यार मैं तेरे को इसका बहुत कम पैसे दूंगा बिकॉज ये मेरा फ्री में लग रहा है आगे। ही इज़ माई रेगुलर पार्टनर, तो इस करके भी ये सब चलता रहता है। ये टैक्स का अपना वो जो भी चालान बनाकर भेजेगा वहाँ से सामान के साथ, उस केस में ही इज़ लाइबल टू पे जीएसटी? डेफिनेटली, वो अपना जो चार्जेस लेगा आपसे उस पर जीएसटी। अच्छा, अगर मैं उसको भी चार्जेस नहीं दे रहा हूँ तो चालान तो आ रहा है? कोई बात नहीं, विदाउट उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। फ्री सप्लाईज पर टैक्स नहीं है? फ्री सप्लाईज पर देयर आर नो टैक्स जनरली। Let's not go into intricacies of law. Related party transaction है, उसमें free supplies पे taxation है। Branch transfer है, related party है, branch transfer एक state से दूसरे state transfer हो रहा है stock। अभी वो form of के against होता था, उस पे अब taxation है। तो इसलिए मैं generally बोल रहा हूँ, there are few intricacies of law जो हमारे लिए सबके लिए applicable नहीं है, उस चीजों में let's not go to that। चलान के ऊपर। मधुजी जी, सर थोड़ी लॉ के साथ फ्लो की भी गाइडेंस प्लीज दे दीजिए। अभी तक मतलब जी वन वन टू वन में करते हैं सर। मैं यही नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ हर क्वेश्चन में 500 रुपए रखे हो ना, मेरे 30,000 पक्के सके। हेलो सर। सर जैसे हमारे क्लाइंट्स हरियाणा पंजाब हिमाचल सब जगह हैं और उनको रेगुलर बिलिंग जाती जाती है, तो आई हैव टू गेट रजिस्टर्ड एवरीवेयर। क्या काम है आपका? ये इवेंट्स का है सर। कोई जरूरत नहीं है? कोई जरूरत नहीं है। ओके, मतलब ये आई कैन रिटर्न फ्रॉम चंडीगढ़? जनरली कोई दिक्कत नहीं है, अंटिल इट्स होटल रिलेटेड एक्सपेंडिचर है जिनका क्रेडिट लेना है। ठीक है जी, शैल वी क्लोज? सो थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच मोदी जी। एक सर, एक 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 लगा, एक एक एक। जस्ट वन लास्ट थिंग, आई नीड टू कंफर्म दैट इफ वी आर वर्किंग विद अनरजिस्टर्ड पर्सन, उनकी तो कोई लायबिलिटी है नहीं देने की जीएसटी, तो हम उनकी तरफ से जीएसटी पे कर रहे हैं तो उसका बेनिफिट मिल जाएगा ना हमें? हाँ, मिल जाएगा। दैट्स इट। वो रिवर्स में डलेगा ऑप्शन? रिवर्स पे। तो उसका एक मंथली अकाउंट बन रहा है सपोज 25,000 रुपए, तो हम उसे एज ए सैलरी शो कर सकते हैं या उसको, क्योंकि वो अनरजिस्टर्ड है लेकिन वो हमें मैन पावर दे रहा है, वो आप तो हमें मंथली उसका 25,000 दिखानी है। वी कैन हैव वन टू वन आफ्टर दिस, मोदी जी हमारे साथ ही हैं अभी। एंड उससे पहले इलेक्ट साहब और ग्रुप फोटोग्राफ, यहाँ पे आप लोग इकट्ठे हुए हैं, हिस्टोरिकल मोमेंट है ये एटलीस्ट चंडीगढ़ का, यू से समथिंग?
अच्छा जी वंस अगेन, हाँ जी वंस अगेन थैंक यू सो मच, बस फटो ना जाना पाजी, वंस अगेन थैंक यू सो मच. I want to thank Mudit once again, Varun, Mr. Varun once again, JW Marriott, you know, for supporting us like this. Shaleen ji, इन्होंने initiate किया था Marriott को close करने का and he did it. मैं तो मैंने WhatsApp में जवाब नहीं दिया था, तो it was his initiative. सब आगे बढ़ के इन्होंने किया था, that is why we are all Marriott today. इसके बाद कुछ लोग और हैं जिनको मैं टॉस करना चाहता हूं. एक सौरभ म्यान, मैं बताता हूं रीजन बताता हूं. मैं सबसे पहले जो रजिस्ट्रेशन कराई थी वो इन्होंने कराई थी, वो कहीं ना कहीं शुरू करना पड़ता है ना, और हम लोग देख देख के करते हैं. इसके बाद जेबीएस, मैं जेबीएस तक ही बोल रहा हूं, विनय भाई भी एंड भरत भी, सबसे पहले थम्सअप इनका आया था. सोशल सोशल से बहुत फर्क पड़ता है. एंड उसके बाद विक्रम खड़ा हुआ, आज जो डिले था वो इसकी गलती नहीं थी, इवेंट चल रहा था, हॉल थोड़ा लेट मिला था, वो हमारे साथ पूरा साल होता है, तो इट वॉज नॉट हिज फॉल्ट. एंड ही इज बीन देयर, आई वॉज ट्रैवलिंग, मैं तो पंगा लेके चला गया था, मेरा दिल्ली में काम था, बट ही वॉज देयर टेकिंग केयर ऑफ एवरीथिंग. सो थैंक यू एवरी वन वंस अगेन, लेट्स हैव अ गुड फोटो. एंड उसके बाद डिनर इज देयर, आइए प्लीज. तीन चार कर लो बाजी, देख लो फोटो कमी नहीं होनी चाहिए, खड़े हाले भी. थैंक यू.